Good afternoon, all. Good afternoon, ma'am. Surbhi Singh. On behalf of Aryabhatta Group of Institutions, would like to welcome you all to this national webinar on the basics of intellectual property rights. Honorable keynote speaker, Mr. Dhruv Brahmabhatt sir, Ms. Pooja Menon ma'am, Honorable chairperson, Dr. Amish Shastri sir, respected colleagues, and my dear students. I welcome you all to this webinar to understand the significance of the component of IPR and using it effectively in business strategy. Let me tell you about Aryabhatta Group of Institutions, which has been in existence since 2002. And we have come a long way from the relatively humble beginnings to the cutting edge future that is today. Aryabhatta Academic Society was established way back in 2002 with a vision to provide quality professional education to the future generations. Under the aegis of Aryabhatta Group, Aryabhatta International College of Technical Education, a professional UG and PG college, was formed in 2004, and from then there was no looking back. In 2009 came Aryabhatta College of Management. In 2010, Aryabhatta College of Engineering and Research Center. In 2016 came Aryabhatta World Senior Secondary School. In 2019 came Skyward Academy. And the latest, in 2020, we inaugurated a unique concept, the Aryabhatta Center for Emerging Technologies, to offer students the access to latest unique concepts like data analytics, crypto applications, artificial intelligence, etc. Aryabhatta Group is offering a wide range of courses that include BTech, MTech, BBA, MBA, and PhD in management, BCA, MSc, PGDCA, degree and diploma courses in fashion designing, interior designing, hotel management, emerging technologies, etc. And
even BA, BCom, BSc, and much more. A lot can be said about the group, but in short, we can say that Aryabhatta group is providing future relevant exposure to students. Before we proceed with any academic event, we always seek the auspicious blessings of Ma Saraswati, and this webinar won't be any exception either. Let us clear our minds of thoughts and bow our heads in reverence of Ma Saraswati. Aryabhatta group is the brainchild of Dr. Amish Shastri sir, Honorable Director of Aryabhatta group of institutions and our chairperson of this national webinar. In a city where most of the college education is focused on redundant, outdated courses running on decade-old syllabuses, Aryabhatta group comes across as a ray of hope, bringing employment and future-oriented streams. All thanks to Dr. Amish Shastri sir, who has been a constant source of inspiration and motivation. Thanks to his capable leadership, the Aryabhatta group has won the prestigious Best Employer Award in 2019. I hereby invite Dr. Amish Shastri sir to enlighten us. धन्यवाद सुरभि. एम आई ऑडिबल टू ऑल? हेलो. यस सर, यू आर ऑडिबल. मैं आप सभी का आज इस एक समसामयिक विषय जो आज हमने चुना है नेशनल वेबिनार के लिए, उसमें आप सबका स्वागत करता हूं. और सबसे पहले मैं ध्रुव भ्रमट जी और पूजा मेनन जी का स्वागत करता हूं, और उनको बधाई देता हूं कि आप लोग कहना चाहिए इस तरह के आधुनिक विषय पर और एक समसामयिक विषय पर एक टॉर्च बियरर बन रहे हैं और
आप लोगों को देखकर लग रहा है कि उम्र आपकी काफी कम है, तो काफी कम उम्र में आप इस तरह का काम कर रहे हैं, तो आप सच में बहुत बधाई के पात्र हैं। और जितने भी बच्चे और फैकल्टी मेंबर्स यहाँ आप सब लोगों को देख रहे हैं, तो आपसे मेरे ख्याल से हम सबको प्रेरणा लेनी चाहिए कि कुछ नया करने की अगर सोच हो तो उम्र और अनुभव आड़े नहीं आता है। कभी भी कोई भी व्यक्ति अपने जज्बे से कुछ भी नया काम शुरू कर सकता है और अपनी मेहनत से उसमें ऊंचे मुकाम हासिल कर सकता है। जैसा कि आज हमने विषय चुना है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स में, अभी बहुत ही समसामयिक विषय है। जैसा कि हम देख रहे हैं कि पिछले लगभग 4 महीने से जो चीनी एक बीमारी है कोरोना वायरस, उससे पूरा देश और पूरा विश्व त्रस्त है, और लगातार इस तरह की बात आ रही है कि वैक्सीन की रिसर्च हो, नई रिसर्च हो, और साथ ही साथ कोरोना वायरस की समस्या के साथ साथ हम अपनी सीमा पर चीन के साथ भी सीमा विवाद में उलझे हुए हैं। और चीन का जो एक कहना चाहिए विस्तारवादी जो उसका नेचर है कि दूसरों की जगह पर और दूसरों की जमीन पर कब्जा करने का, और अपने सामान से अपने सस्ते सामान से दूसरों के बाजार को ध्वस्त करने का, तो कहीं ना कहीं उस चुनौती को भी आज हमें हमारे सामने जो खड़ी है उसको देखना चाहिए। यहाँ एक बात अभी ध्यान में आती है कि अभी आप सब, हम सब लोग एंड्रॉइड मोबाइल फोन से इस्तेमाल करते हैं, तो ज्यादातर एप्स जो है वो चाइनीज एप्स अवेलेबल है। और ऐसा नहीं है कि हमारे यहाँ वो टेक्नोलॉजी की कमी है या हमारे यहाँ टैलेंट की कमी है, पर कहीं ना कहीं हम उस टैलेंट को शायद या तो दिशा देने में या उस तरह का माहौल देने में उसको अभी हम पूरी तरह से सक्षम नहीं हो पाए हैं। और भारत सरकार ने एक बहुत अच्छी पहल, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने आत्मनिर्भर भारत के रूप में हम सबको एक दिशा दी कि हम अपने चीजों के लिए आत्मनिर्भर बने, और उसकी शुरुआत करते हुए उन्होंने काफी संख्या, बड़ी संख्या में जो चाइनीज ऐप्स हैं उनको बैन किया। तो चाइनीज ऐप बैन करने के बाद जो चीनी विदेश मंत्रालय है उसका एक कहना चाहिए सरकास्टिक कमेंट आया कि अगर चीनी लोग भारतीय जो उत्पादों का बहिष्कार करने की सोचे अगर, तो बहुत सारे ऐसे भारतीय उत्पाद उनको नहीं मिलेंगे अपने मार्केट में। तो ये सब इस वक्तव्य से हम सबका कहीं ना कहीं कहना चाहिए आत्मसम्मान आहत होना चाहिए, और हम सब को सोचना चाहिए कि हम कैसे अपने देश में जितना भी सामान हम इस्तेमाल करते हैं वो कैसे हम उसको भारतीय संसाधनों से उसको कैसे पूरा कर सकते हैं, ये हमें सोचना चाहिए और उसमें हमें प्रयास करना चाहिए। और इसी चीज के लिए मैं आप सब लोगों को बताना चाहता हूँ कि हमने पिछले 2 महीने में मतलब जब ये आत्मनिर्भर भारत का बना है उससे पहले से ही हम इस तरह की तैयारी कर रहे हैं कि कैसे हम जो तकनीक के क्षेत्र में, इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज के क्षेत्र में हम आगे कदम बढ़ा सकते हैं, और अपने छात्रों के साथ और अपनी टीम के साथ हम कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स डेवलप कर सके जिसमें आज हमें कहीं बाहर जाना पड़ता है जिनके इस्तेमाल करने के लिए। और खासकर जो टेक्नोलॉजी में, तो अगर हम देखें तो पूरी दुनिया में भारतीयों का कहना चाहिए एकाधिकार है, पर फिर भी हम एज एंटरप्रेन्योर्स उतने सक्सेसफुल नहीं है। आज अगर देखें तो विश्व की जितनी भी आईटी फर्म्स है, चाहे वो माइक्रोसॉफ्ट हो, चाहे वो गूगल हो, चाहे वो कहना चाहिए कोई भी दूसरी आप बड़ी कंपनी का नाम लीजिए, तो उसमें जो टॉप कहना चाहिए मैनेजमेंट है या टॉप टेक्नोलॉजी जो टीम है वो इंडियंस है, मगर एंटरप्रेन्योर्स उनके मालिक इंडियंस नहीं है। यानी हमारे देश में हम दूसरे कंपनी में जाके तो बहुत अच्छा काम कर लेते हैं, पर जब अपना काम करने की बात आती है और वैसा ही कोई अपना चैलेंज खड़ा करने की बात आती है, तो मुझे लगता है भारतीय मानसिकता आड़े आती है। हम सबको बचपन से ये सिखाया गया कि जितनी चादर हो उतने पैर फैलाने चाहिए। आप सबने बचपन में ये सुना होगा, घर में ऐसे कहते हैं कि बेटा जितनी चादर हो उतनी पैर फैलाने चाहिए, हमारे पास पैसा कहाँ है, हम कहाँ से बिजनेस करेंगे। तो ये सोच और ये जो भारतीय मानसिकता है ये कहीं ना कहीं एंटरप्रेन्योरशिप और उद्यमिता के रास्ते में आती है, और हम कुछ करने में और कुछ खतरा उठाने में, एंटरप्रेन्योरशिप की जो कहना चाहिए आत्मा है वो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी है। आप अगर रिस्क नहीं उठाएंगे तो आप कैसे आगे बढ़ेंगे। और उसमें एक बहुत जरूरी चीज, जब हम तकनीक के क्षेत्र में बात करते हैं, तकनीक क्षेत्र में काम करते हैं, तो उसमें एक
बहुत बड़ा और महत्वपूर्ण विषय आता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स कि आप जो चीज बनाए उसको आप मार्केट में ले जाने से पहले उसका उसको प्रोटेक्ट भी करें कि उसकी कॉपी ना हो सके, ठीक है, उसका उस पर आपकी जो पहचान या आपने जो रिसर्च की है उसको पहचान मिले, उसके लिए बहुत कहना चाहिए इनहेरेंट टॉपिक है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। और मैं यहाँ आज इस मंच पे पहली बार ये भी बताना चाहता हूँ कि मेरे खुद के 4 पेटेंट अंडर प्रोसेस है और सेलेक्ट हो चुके हैं प्राइमरी फेज में, और 2 पेटेंट तो अवार्ड भी हो चुके हैं और 2 पेटेंट अंडर प्रोसेस है, मे बी शायद बाय द एंड ऑफ दिस ईयर अवार्ड हो जाएंगे। तो हम सबको मिलकर काम करना चाहिए टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में और कैसे हम दुनिया को दिखा सकें कि हम धर्म के क्षेत्र में और अध्यात्म के क्षेत्र में अग्रणी नहीं है, हम तकनीक के भी क्षेत्र में अग्रणी है। तो आज इस कहना चाहिए ज्ञान वेबिनार जो हम करने जा रहे हैं उसमें निश्चय ही ध्रुव जी का और पूजा मैडम का हमें कहना चाहिए मार्गदर्शन मिलेगा, हमारे बच्चों को, हमारे फैकल्टी मेंबर्स को, और हम सब कुछ आज यहाँ से सीख कर उठेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है, मानना है। आप सबको बहुत बहुत बधाई और ध्रुव जी को और पूजा जी को एक बार पुनः धन्यवाद कि आपने समय निकाला हम सबको हमारा मार्गदर्शन करने के लिए। धन्यवाद। थैंक यू सो मच सर। थैंक यू सो मच सर फॉर योर काइंड वर्ड्स। सो बिफोर मूविंग अहेड आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस आवर कीनोट स्पीकर्स फॉर टुडेज सेशन। टुडे वी हैव विद अस मिस्टर ध्रुव ब्रह्मवर्त सर, Managing Director of Microwave Consultancy and Services. He is BTech in Electronics and Communication and having Diploma in Intellectual Property Rights. He is RG and IIPM certified too and having 9 years of experience. Another keynote speaker is Ms. Pooja Menon Ma'am, COO of Microwave Consultancy and Services. She is BTech in Information Technology and having Diploma in Intellectual Property Rights. She is RG and IIPM certified too and having almost 8 years of experience. Before handing over the virtual stage to our honorable keynote speakers, I hereby invite Dr. Indrapreet Chhabra Ma'am, Principal of Aryabhatta College of Management, to introduce us to the webinar and its objectives. Surbhi Ma'am, am I audible? Yes, ma'am, you are. Good afternoon, all. I, Dr. Indrapreet Chhabra, welcomes you all to this webinar by Aryabhatta College of Management, Ajmer. I sincerely thank the resource person, Mr. Dhruv sir and Ms. Pooja ma'am, to this webinar for taking the time out for our students. Technology has its uses and misuses. Some example of misuse of technology are piracy and plagiarism. People steal others' intellectual creation and use it and claim it as their own or modify it to escape any legal action. That's why intellectual property rights exist, but it is not as simple as the word suggests. Rather, it is the world of concepts put together. That's why it is necessary to understand IPR to protect our rights, to protect what ours. Let's delve deeper into the interesting topic with our keynote speaker. I wish them all the very best for this webinar and wish them all the good luck for their venture, Microwave Consultancy Services. Thank you. Thank you, ma'am. Now, before we begin, I request the audience to pay full attention to our keynote speaker's message and intent of communication. And please type down any question you may have in the chat box. We will be taking them after the session. I would like to take the permission of our Honorable Chairperson, Dr. Amish Shastri, sir, to initiate the session. Sir, please grant the permission. Yes, we can proceed. Thank you so much, sir. I hereby hand over the virtual stage to Dhruv sir and Pooja ma'am. Please proceed.
permission. Hello, ma'am. Ma'am, I'll require the permission to, you know, share the PPT. Yes, ma'am, you can share. Yes, ma'am, I will be share, stopping my screen. Yeah. Hello everyone, a warm good afternoon to all of you. Myself Pooja Menon and this is Mr. Dhruv Brambad. We also have one of our colleague, Mr. Rinkesh. He'll be assisting us with regards to the question and answer which we'll be having. And even Dhruv Brambad sir will be assisting us towards the end with regards to all the question and answers you have regarding intellectual property rights. So before we start with our session, I'll just like to have a quick introduction regarding Microwave Consultancy. We have been in this field since last 7 years, and and Microwave Consultancy has been providing educational seminars and free sessions to institutes, industry. We have established 15 IP cells in last 2 years, addressed more than 32,000 students in the last 2 years, and have been a part of multiple industries in India to promote IPR. So today, with our this session, we would like to, you know, provide the to enhance the importance and let everyone know what IPR is, how you as an individual can get yourself involved, and what are the advantages you can take as a student, as a researcher, or maybe as a faculty and an institute. So let's proceed ahead with our session today. Okay, so this session is important for the people who can read the question and does not find any query in it. See, the question is, can I patent my copyrighted trademark? So there is a question on your screen. If you look at the question and you do not find any error into it, then this session is very important to you. See, basically, we have two type of property. One is called the physical property, another is called the intellectual property. Physical property you all know, like your house, the land, car, gold, these things are called your physical property. So think, how do you buy these physical property? Usually people will say through money. And how do you earn money? You do hard work to it, right? But what people forget is that it is not just the hard work which pays off, and you know, you can buy these physical property. Along with the hard work, you invest yourself, your intellectual property is also invested into it. You are asked always to do a smart work out of it. Now, suppose you have a beautiful house and you want to protect it. Why? Suppose I come up, come to your home for a cup of coffee and I loved your home. Okay, now I'll ask that, see, मुझे आपका घर बहुत अच्छा लगा. एक काम कीजिए, यहाँ पे जो भी रह रहा है, अपना बोरिया बिस्तरा पैक कीजिए और घर से चलते बनिए. Can I do that? Can I ask the people living in the house to just leave like that? No, the person living in the house will definitely have property papers. राइट आपके पास घर के दस्तावेज होंगे जिससे आप प्रूव कर सकते हो कि वो घर आपका है. आपकी हर एक फिजिकल प्रॉपर्टी, आपका कार हो, आपकी जमीन हो, आपका घर हो, वो एक गवर्नमेंट रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की वजह से प्रोटेक्टेड है. अब हम बात करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की. इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होता है? आपके दिमाग से क्रिएट किए गए आइडियाज,
क्रिएटिविटी, इन चीजों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहा जाता है। अब आपको जब आपका घर को सिक्योर करना है तो आपने उसे गवर्नमेंट की कोई एक ऑर्गेनाइजेशन के अंडर उसे प्रोटेक्ट कराया। अब इमेजिन कीजिए जब आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बात करते हैं, आपका एक बहुत इंटरेस्टिंग आइडिया है जिसपे आप वर्क कर रहे हैं या आपको क्लिक किया। होता क्या है, जब भी हमें कोई भी नया आइडिया आता है, बीइंग अ ह्यूमन, हमें अच्छा लगता है जब हम हमारे कलीग से या फ्रेंड के साथ डिस्कस करते हैं, राइट? अब होता क्या है, सी, जिसे आप डिस्कस कर रहे हैं ही कैन बी इक्वली इंटेलेक्चुअल लाइक यू आर, राइट? सपोज आपने वो आइडिया आपके फ्रेंड के साथ डिस्कस किया और उन्होंने आपके आइडिया को एक इम्पॉर्टेंट प्लेटफॉर्म पे पब्लिश कर दिया या खुद के नाम से न्यूज़लेटर्स प्रिंट कर दिए कि आई हैव एन इनोवेटिव आइडिया। ऐसे सिचुएशन में आप अपने आइडिया को या क्रिएटिविटी को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे? जिस तरीके से आपने अपनी फिजिकल प्रॉपर्टी को गवर्नमेंट में रजिस्टर करके प्रोटेक्ट किया, सिमिलरली आपके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, क्रिएटिविटी हो या आइडियाज हो, इनोवेशंस हो, उसे सिक्योर करता है IPR, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। आज हम सेशन में अलग अलग उसकी जो कैटेगराइजेशन है, दैट इज पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, डिजाइन, हम उसको वन बाय वन समझेंगे, उसके अंदर क्या क्या चीजें प्रोटेक्ट होती है, एज ए स्टूडेंट, एज अ फैकल्टी, एज अ इंस्टीट्यूट आप उससे क्या एडवांटेज ले सकते हैं, ये हम वन बाय वन अंडरस्टैंड करेंगे। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप उसे चैट बॉक्स में डालिएगा, टुवर्ड्स दी एंड ध्रुव सर, रिंकेश सर हमें हेल्प करेंगे आपके हर एक क्वेश्चन को रिजॉल्व करने में। ओके, सो लेट्स प्रोसीड। सो द फर्स्ट टॉपिक दैट वी विल बी डिस्कसिंग इज कॉपीराइट्स। कॉपीराइट्स बहुत सिंपल है, वो आपकी क्रिएटिविटी को सिक्योर करता है। इफ यू आर एन ऑथर, एन आर्टिस्ट, और आपने कोई वर्क क्रिएट किया है जिसके पीछे कोई लॉजिक नहीं है, सी, आर्टिस्टिक वर्क की जब भी हम बात कर रहे हैं, देयर इज नो लॉजिक इन टू इट, वो एक आर्टिस्ट की थिंकिंग है, ठीक है? अगर आप एक, जैसे कॉपीराइट के अंदर क्या क्या वर्क आता है, म्यूजिक, सॉफ्टवेयर, बुक्स, प्लेज, मूवीज, रिकॉर्डिंग्स, फोटोग्राफी, सो आप देख रहे हैं हर एक आर्टिस्टिक चीज को सिक्योर कॉपीराइट करता है। अब कई बार लोग हमसे ये पूछते हैं कि अगर मैंने कोई पेंटिंग किया या यू नो ब्लॉग लिखा, शायरी लिखी, तो मैं उसे कॉपीराइट से गवर्नमेंट प्रोटेक्शन क्यों लूं? आई विल पब्लिश इट। टुडे इज द टाइम ऑफ सोशल मीडिया, सो व्हाई नॉट आई पब्लिश माय वर्क, लाइक आई हैव डन समथिंग एंड पीपल विल नो दैट यू नो द थिंग्स हैव बीन कॉपीराइटेड, सॉरी द थिंग हैव बीन क्रिएटेड बाय मी। नाउ व्हाट हैपेंस इज, इमेजिन कीजिए आपने एक ब्लॉग लिखा या आपने एक पेंटिंग की और आपने उसे पब्लिश कर दिया। सी, ऑल्दो द साइट विल प्रोवाइड अ डेट एंड टाइम स्टैम्प कि ओके दिस वर्क वॉज पब्लिश्ड ऑन दिस डेट, ये प्रूव नहीं करता कि दैट वॉज फर्स्ट टाइम क्रिएटेड बाय यू। आपके पास ऐसी कोई भी ऑथराइज्ड राइट्स नहीं है जिससे आप प्रूव कर पाए कि द वर्क वॉज डन बाय यू। अब इमेजिन कीजिए आपने एक ब्लॉग लिखा या पेंटिंग किया या म्यूजिक डेवलप किया और उसे सोशल मीडिया में पब्लिश कर दिया। ऐसे सिनारियो में the things that are being accessed online, it is not just by you, your family members, there are multiple people who can access the data which is obviously public. Ab imagine kijiye aapne ek choti si music ki dhun banayi and a big company like T-Series loved it, or maybe you created a beautiful screensaver and Microsoft loved it and they decided to use it for their own benefit. Now these companies are gigantic, right? वो आपके फ्रेंड्स तो है नहीं कि आप जाके खड़े हो जाओ और बोलो कि अरे ये काम मैंने किया है, एक काम करो आप मुझे इसके लिए आप एक 2 लाख मुझे दे दो। दे आर नॉट गोइंग टू लिसन टू यू, राइट? ऐसे सिनारियो में द ओनली डॉक्यूमेंट दैट कैन हेल्प यू टू प्रोटेक्ट योर वर्क एंड प्रोवाइड यू विद द ओनरशिप ऑफ द वर्क इज कॉपीराइट। कॉपीराइट एक टाइम स्टैम्प लीगल डॉक्यूमेंट है विच इज इश्यूड बाय द सेंट्रल रजिस्ट्री, जो आपको ये राइट्स देती है कि आपके सिवा वो डॉक्यूमेंट, वो वर्क को कोई और यूज, मिसयूज या लाइसेंस नहीं कर सकता। सो दैट इज द बेनिफिट ऑफ कॉपीराइट। चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं जिससे आपको इजी हो जाएगा ये जानना कि क्या क्या चीजें कॉपीराइट होती हैं, उसका पावर क्या होता है, एंड अगर आप किसी और का वर्क यूज करते हैं तो क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकती है। सो हियर ऑन योर स्क्रीन यू कैन सी टू फोटोग्राफ्स, राइट?
The first plain photograph was clicked by a media agency. मतलब एक press agency के किसी photographer ने वो जब Obama sir elections के लिए campaign कर रहे थे तो उनका वो photograph click किया गया था. अब हुआ ऐसा कि वो प्रेस एजेंसी ने वही फोटोग्राफ को ब्यूटिफुली रेड ब्लू व्हाइट के कलर कॉम्बिनेशन में एडिट किया अपने न्यूज़पेपर्स, न्यूज़लेटर्स और मैगजीन्स के लिए. अब जब ये वर्क पब्लिश हुआ तो उस टाइम इलेक्शंस के कैंपेनिंग्स चल रही थी तो ओबामा सर के कुछ काउंसिल में से लोगों ने ऐसा सजेस्ट किया कि हमें नए बैनर्स प्रिंट करने की जरूरत है जिसमें हम ओबामा सर को पोर्ट्रे कर सके. ही इज अ पर्सन हु हैज एन ऑनेस्ट फेस, राइट. उनको वो एज प्रेसिडेंटशिप के लिए खड़े हैं तो उन्हें ज्यादा वोट्स मिले इसलिए हमें उनका फेस यूज करना चाहिए. ये सजेशन ऑब्वियसली उनके एडवर्टाइजिंग एजेंसी को गई. एंड व्हाट हैपेंड वाज जब ये एजेंसी सी आलसी लोगों की कमी कहीं नहीं होती, बिलीव मी. सो जब ये रिक्वेस्ट पुट फोर्थ किया गया था वो एजेंसी ने इंस्टेड ऑफ यूजिंग अ फ्रेश फोटोग्राफ और मे बी क्रिएटिंग अ फ्रेश इमेज फॉर द बैनर, they used this image which was created by the press agency which was online to view. उन्होंने वो photograph को अपने banners के लिए use किया. The only hard work they did was they printed the title hope under the obviously the banner, the photograph. अब ये banner तो USA में हर जगह लग गए थे for the election purposes. अब हुआ ये कि obviously the press media, the agency जिनका ये proprietary work था उनको पता चल गया. One of the members, one of the lead members walked in to the council office और Obama sir के मतलब council office में walking there बोला कि sir I'm from the media, I'm from the press and मुझे एक request है. तो क्योंकि media attention during election it's a huge thing, right? So उनमें से एक बंदा आया council office से बोला yes sir, please tell me हम आपकी कैसी मदद करें, do you want a backstory, do you want a journey of Obama sir interview, whatever, anything is available right now. बोला नहीं नहीं सर, we have good enough information about that, but the new banners which have been printed all across the USA, we want you to remove it. There was pin drop silence suddenly in the office. And जो ऑफिस में खड़े थे वो सब हंसने लगे. They were like, sir, आप सुबह सुबह चढ़ा के आए हो क्या? Are you drunk? Do you know where you're standing and what you're asking for? He was like, sir, the work which has been printed on the banners has been created by my media agency. And आपने हमारे permission के बगैर या हमें थोड़ा सा भी credit दिए बगैर you have used it for your benefit. And now you are not even listening to me. It was not a big agenda, but election के time पे एक छोटा सा spark भी opposite agency के लिए बहुत बड़ा problem create, मतलब advantage create कर सकता है, not problem, right? So अब हुआ ऐसा कि जब ये बात बंदे ने सुनी, there was another person who walked into the office. He was like, sir, the banner looks so good, right? It's an excellent work and somehow we agree that we did not take your permission, but hum banners to nahi utarenge. We are not going to remove it. It's kind of our prestige issue, but you are press, right? Aap to media hai, aur aap ye baat chillane se to rukenge nahi. So till the elections are over, we can offer you good money. Till the elections are over, please do not publish this news. And for that, whatever money you ask, we are ready to pay for your hard work which we have used. So can you see, if you have a copyright on any of your artistic work and if it is misused or used by any agency, the government will help you, the registry will help you to provide you with the rights, and you can actually claim monetary benefits out of the work which you have done. See, aap mein se kitne log ऐसे आर्टिस्टिक वर्क क्रिएट करते हैं, शायरियां लिखते हैं, जोक्स लिखते हैं, फोटोग्राफ्स क्लिक करते हैं, पेंटिंग्स बनाते हैं, स्केचिंग्स, स्मॉल शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं और इसे सब सोशल मीडिया में पब्लिश कर देते हैं कुछ लाइक्स और कमेंट्स और शेयर के लिए. बट इमेजिन कीजिए अगर ये कोई भी इसे यूज या मिसयूज करता है उस टाइम पे, अगर आपके पास कोई लीगल डॉक्यूमेंट है टू प्रूव अगेंस्ट इट, देन यू कैन ओन अ गुड अमाउंट ऑफ राइट्स फ्रॉम दिस. ठीक है, अब the next example shows, see, in few years or maybe within few like months, aap mein se kahi log companies join karenge, right? You will be getting placed into big companies or some of you may be working in good companies. And ab hota kya hai, as a employee there,
काफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं आपकी, नॉट जस्ट इन कंप्लीटिंग प्रोजेक्ट्स बट टेकिंग केयर दैट यू डू नॉट इन्फ्रिंज एनी थर्ड पार्टी डेटा जिससे आपकी कंपनी पे लायबिलिटी आए. अब देखिए यहाँ पे एक सिनेरियो है, जो TCS, वी नो द कंपनी राइट, टाटा कंसल्टेंसी, वी ऑल नो दैट कंपनी. अब हुआ ऐसा कि US की एक हॉस्पिटल चेन थी जहां पे Epic सिस्टम करके कंपनी के सॉफ्टवेयर इंस्टॉल्ड थे. अब सी कंपनी सॉफ्टवेयर भले ही ये बड़ी बड़ी कंपनियां बनाती हैं, बट जो मेंटेनेंस वर्क होता है या बैकहैंड वर्क होता है उसके लिए वो इंडियन कंपनीज को हायर करती हैं, बिकॉज वी आर मच मोर अफोर्डेबल देन द पीपल देन द कंपनीज देयर इन USA. अब हुआ क्या, Epic सिस्टम्स के जो सॉफ्टवेयर है उसको मैनेज करने के लिए TCS को हायर किया गया था. अब जब दो कंपनी वर्क करती है टुगेदर, सो उनके बीच में एक अग्रीमेंट साइन होता है. देयर इज ऑलवेज अ कॉन्फिडेंशियलिटी अग्रीमेंट व्हिच स्टेट्स, व्हिच हैज एन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्लॉज व्हिच मेंशंस कि अगर आप हमारे डेटा को एक्सेस करते हैं, हमारे सॉफ्टवेयर को स्टडी करते हैं, तो उसमें कुछ बहुत सारे IPRs इन्वॉल्व है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इन्वॉल्व है, अगर उसमें से कोई भी डेटा आप या आपके एम्प्लॉयज यूज या मिस यूज करते हैं तो आप लीगल एक्शन के, हम आपके अगेंस्ट लीगल एक्शन ले सकते हैं. सो देर आर सर्टेन नॉर्म्स विच आर ऑलवेज साइंड बाय द लीड द टॉप बॉसेज ऑफ द कंपनी. नाउ व्हाट हैपेंस इज, सी एक कॉन्ट्रैक्ट जो होते हैं वो बॉसेस साइन करते हैं, बट जो वर्क करने जाता है वो एम्प्लॉय है. तो अगर उन तक के डेटा कन्वे नहीं होता है, देर आर चांसेस ऑफ एरर विच हैपेंड इन देयर केस. नाउ व्हाट हैपेंड इज द पीपल हु वेंट डाउन टू वर्क फॉर Epic सिस्टम सॉफ्टवेयर, दे सॉ द सॉफ्टवेयर विच वॉज इंस्टॉल्ड इन द हॉस्पिटल इन USA, राइट. दे केम बैक टू इंडिया एंड ड्यूरिंग अ मीटिंग दे सजेस्टेड दैट वी शुड क्रिएट अ सॉफ्टवेयर फॉर द हॉस्पिटल चेन्स हियर इन इंडिया टू. सो जब वो they started working on a software called MedMantra and उन्होंने Indian hospitals के लिए एक कुछ software develop किया. Now Epic system came to know about it. They realized कि उनके work को use किया गया है to create a similar software in India. Now what happened was they filed a case against TCS claiming $940 million as damages. Contract sign हुआ, fine, between the bosses, okay. There were few employees who went down to work. There were few other employees who created the work, got it installed into the Indian hospitals. But जब ये पूरा infringement का case आया, it had to be paid by TCS consultancy. So आप भी जब भी कोई third party data use करते हैं, for any commercial basis, see commercial basis के लिए आप use करते हैं, जहाँ पे आपको advantage मिलता है, either fame मिलता है या money monetary benefit मिलता है, तो आपको ये care लेना जरूरी है कि उसके वजह से आपके against कोई case ना हो. See this can even serve helpful when you have copyrights on some work and somebody else tries to misuse it. So I hope आपको copyright का advantage and disadvantage दोनों पता चल गया होगा. See there are always advantage. The disadvantage is when you are misusing somebody else's property. But देखिए there are few what do you call things that are allowed. That is अगर आप एक professor हैं और या आप एक student हैं और आप academic purpose के लिए कोई भी copyrighted work use कर रहे हैं just to share knowledge. Yeah, you know, just to use it for a you know local group, तो आपके against कोई भी case file नहीं कर सकता, right? आप ऐसा नहीं बोल सकते faculties को आप दूसरों के किताबों से पढ़ा रहे हैं जिनका copyrighted work है, तो आप पढ़ा नहीं सकते. कल से आप खुद की किताब लिखिए और पढ़ाइए. That is not allowed. As a faculty, as a teacher, you can actually preach copyrighted work. That is allowed as per the government. ठीक है. So I hope copyright clear है. हर एक क्रिएटिविटी जो आप कर रहे हैं जिससे आप उसे कॉपीराइट से प्रोटेक्ट कर सकते हैं. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस वी कैन टेक इट अप एट द एंड ऑफ द सेशन. ओके, सो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज ट्रेडमार्क फाइलिंग. ट्रेडमार्क फाइलिंग तब किया जाता है जब आपको आपके ब्रांड को सिक्योर करना होता है. ओके, दैट मीन्स अब मुझे ये बताइए, आप एक प्रोडक्ट को या एक कंपनी को कैसे पहचानते हैं? हाउ डू यू रिकॉग्नाइज अ प्रोडक्ट और अ कंपनी? यूजुअली यूजिंग द नेम, द लोगो, द टैगलाइंस व्हिच प्रोवाइड रिकॉग्निशन टू द प्रोडक्ट.
For example, I'm driving through the road और मुझे दूर से एक कैपिटल में येलो M दिखाई दे तो मैं रिकॉग्नाइज कर लेती हूँ कि वो मैकडोनल्ड्स है नहीं. सिमिलरली किसी ने एक प्लेन ब्लैक टी शर्ट पहना है और उसमें छोटा सा टिक मार्क का सिंबल है तो मैं तुरंत रिकॉग्नाइज कर लेती हूँ नाइकी ब्रांड है राइट. सो हर एक प्रोडक्ट जब भी खुद के लिए एक ब्रांड आइडेंटिटी क्रिएट करता है तो उससे वो ट्रेडमार्क करा लेता है. सिमिलरली जब भी हम कुछ एडवर्टाइजमेंट्स देखते हैं तो कुछ टैगलाइंस होती है जिससे हम प्रोडक्ट को रिकॉग्नाइज कर लेते हैं. जैसे कि हम जब भी एड में ये सुनते हैं कि सब क्लियर है तो हमें पता चल जाता है कि वो ब्रांड स्प्राइट है राइट. सिमिलरली जब ये वाला टैगलाइन आता है कि क्या चल रहा है तो हमें पता चल जाता है कि द ब्रांड इज फॉग राइट. सो हर ब्रांड जब भी अपने लिए एक आइडेंटिटी क्रिएट करती है तो वो गवर्नमेंट के अंडर फाइल करती है ताकि उस ब्रांड पे या उस आइडेंटिटी पे हम TM या R का छोटा सिंबल लगा के पोर्ट्रे कर सके मार्केट में कि दिस ब्रांड इज प्रोटेक्टेड एंड नोबडी अपार्ट फ्रॉम दैट ओनर कैन यूज इट इन द रीजनल प्रोटेक्ट द रीजन दैट इट इज प्रोटेक्टेड इन. ओके, कुछ और चीजें भी ट्रेडमार्क होती है जैसे कि साउंड, स्मेल, डायलॉग, वॉइस, थ्री डायमेंशनल डिजाइन. अब ये चीजें क्यों ट्रेडमार्क में प्रोटेक्ट होती हैं कि इमेजिन कीजिए आप एक परफ्यूम बाय करने जाते हैं राइट. अपार्ट फ्रॉम चेकिंग आउट द ब्रांड्स आप उसका स्मेल चेक जरूर करेंगे कि हाउ गुड द परफ्यूम स्मेल्स ऑन मी राइट. सो हर परफ्यूम मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जब भी एक नया स्मेल मार्केट में लॉन्च करती है तो वो उसे ट्रेडमार्क प्रोटेक्ट करती है ताकि सिमिलर स्मेल के साथ कोई कंपटीटर कंपनी वो परफ्यूम लॉन्च ना कर सके. ठीक है, जब हम साउंड या वॉइस की बात करते हैं तो हम सब बचपन में टॉम एंड जेरी देखते थे तो उसमें स्टार्टिंग में एक शेर के गुर्राने की आवाज आती है राइट. वो साउंड भी ट्रेडमार्क प्रोटेक्टेड है. आप कई बार जब भी वो एड आता था तो साइड में TM ऐसा सिंबल देखा होगा. वॉल्ट डिज्नी के सिवा वो साउंड कोई और यूज नहीं कर सकता विदाउट देयर परमिशन. ठीक है, वॉइस की बात करें तो इंडिया में अमिताभ बच्चन जी की आवाज कमर्शियल प्लेटफॉर्म पे उनके सिवा कोई और यूज नहीं कर सकता. वो बेनिफिट आपको ट्रेडमार्क प्रोवाइड करता है. ठीक है, आपके सभी कार्टून कैरेक्टर्स आप जो भी देखते हैं आयरन मैन, सुपरमैन, मिनियन, वो सभी ट्रेडमार्क प्रोटेक्टेड है. अभी ट्रेडमार्क की इंपॉर्टेंस आपने कब नोटिस की होगी. इमेजिन कीजिए आप एक नॉर्मल टी शर्ट बाय करते हैं, अ प्लेन ब्लैक टी शर्ट, यूजली वो आपको 150 से स्टार्ट होते हुए यू नो देखा होगा 150-200 में आपको ब्लैक टी शर्ट मिल जाएगी. बट इमेजिन कीजिए उसी ब्लैक टी शर्ट पे एक छोटा सा मिनियन का पोस्टर हो, सडनली द प्राइस स्टार्ट्स रेंजिंग फ्रॉम 500 to 1000. आपने ये नोटिस किया होगा. इट इज बिकॉज जब भी कोई मैन्युफैक्चरर मर्चेंडाइज, ऑफिशियल मर्चेंडाइज क्लोदिंग सेल करना चाहता है तो जब भी वो कार्टून कैरेक्टर्स को प्रिंट करता है, जिसने वो कार्टून कैरेक्टर्स को क्रिएट किया है उसे एक अमाउंट ऑफ रॉयल्टी जाती है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको छोटा भीम के बेडशीट्स प्रिंट करने हैं जस्ट फॉर अ स्मॉल रीजन, फॉर एग्जाम्पल मे बी से गुजरात रीजन, तो उसकी रॉयल्टी स्टार्ट्स फ्रॉम 14 लाख डिपेंडिंग अपॉन द क्वांटिटी ऑफ बेडशीट्स यू वांट टू प्रिंट. सो इमेजिन कीजिए जो बड़े जो डिज्नी जैसी कंपनी है जिसके पास मल्टीपल कार्टून कैरेक्टर्स है, जब उनके कोई भी कैरेक्टर को आपके यहाँ पे प्रिंट किया जाता है तो एक रॉयल्टी अमाउंट उन्हें पे किया जाता है जस्ट टू यूज इट इनटू योर बेडशीट्स, टी शर्ट्स, टिफिन बॉक्सेस, वाटर बॉटल्स. अब ये मैन्युफैक्चरर्स भले ही पहले रॉयल्टी अमाउंट पे कर देते होंगे बट वो अपने पॉकेट से थोड़ी पूरा खर्चा करेंगे. सो हु इज लायबल टू पे दैट अमाउंट? वी एज कंज्यूमर पे इट. इसीलिए जब भी आप हम जो कहते हैं ना कि ब्रांडेड है, मर्चेंडाइज्ड है, उसका मतलब क्या है कि ऑफिशियल मैन्युफैक्चरिंग कॉस्टिंग के ऊपर ट्रेडमार्क की रॉयल्टी फीस हम हमेशा पे करते हैं. दैट इज व्हाई दीज क्लोथिंग्स आर यूजुअली एक्सपेंसिव देन द नॉर्मल वन. ठीक है, ये कुछ इंडिया के फेमस ट्रेडमार्क्स है, जैसे कि कपिल का डायलॉग था बाबा जी का ठुल्लू, सनी देओल जी की आवाज, अमिताभ बच्चन जी की आवाज. इवन गवर्नमेंट कुछ एक्टर्स और क्रिकेटर्स को ये राइट्स देती है कि वो खुद का नाम ट्रेडमार्क करा सके. जैसे कि इंडिया में सचिन तेंदुलकर जी का नाम ट्रेडमार्क्ड है, SRK, नमो, ये वर्ड्स ट्रेडमार्क्ड है. अब मुझे ये बताइए क्या मैं मेरा नाम ट्रेडमार्क करा सकती हूँ, पूजा मेनन ट्रेडमार्क करा सकती हूँ? नहीं. मुझ में और इनमें क्या फर्क है? Obviously, आप सबने सोच लिया होगा कि वो फेमस है पर आप अभी के लिए नहीं है राइट. दैट मीन्स उनकी खुद की एक ब्रांड वैल्यू है. इमेजिन कीजिए अगर
सचिन तेंदुलकर टीवी पे आके ये बोलते हैं कि ये आरओ वाटर प्यूरिफायर से ही पानी पीना, तो पीपल विल बी लाइक ये ही पानी पी के सचिन कैन बैट सो गुड, राइट, ही प्लेज क्रिकेट सो गुड. अब सिमिलरली वही सेम आरओ वाटर प्यूरिफायर मैं मार्केट में सेल करने जाऊं तो मुझे लोग सेल्स वुमन समझेंगे, राइट, एग्जैक्टली. सो जिनकी खुद की एक ब्रांड वैल्यू है, गवर्नमेंट उन्हें राइट्स देती है कि उनके नाम को कोई मिसयूज ना कर सके. इमेजिन कीजिए मैं एक पान का गल्ला डालती हूँ और मैं उसमें सेल करने लगती हूँ एसआरके तंबाकू, टबैको, एंड टैगलाइंस भी आएंगे एसआरके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है. तो जो एक्टर्स या जो क्रिकेटर्स बहुत अच्छे कॉज को प्रोटेक्ट करते हैं या सपोर्ट करते हैं उनका नाम मिसयूज ना हो, इसलिए गवर्नमेंट उनके नाम को ट्रेडमार्क करने के लिए राइट्स देती है. So there is, if you have a good valuation to the name, you can have a trademark over it. But you as an individual, आप क्या कर सकते हैं? Now, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं, you want to have a startup, maybe you want to start a company in few months or maybe few year, या आप एक website create कर रहे हैं उसका नाम, आप एक किताब लिख रहे हैं उसका नाम, you as an individual can protect those things using trademark. अगर आपका एक product है और आप उसे एक नाम देना चाहते हैं, तो आप trademark के through उस नाम को protect कर सकते हैं. वो राइट्स आपको ट्रेडमार्क देती है एंड गवर्नमेंट डज नॉट रिक्वायर एनी डॉक्यूमेंट अपार्ट फ्रॉम योर नेम, एड्रेस, ईमेल आईडी एंड फोन नंबर, दैट्स इट. गवर्नमेंट आपको 10 इयर्स का टाइम देती है कि विद इन 10 इयर्स यू स्टार्ट योर बिजनेस, यू कैन आफ्टर 10 इयर्स शो मी कि आप उस नाम को किस तरीके से यूज कर रहे हैं. सो वो आपके जो ब्रांड नेम है उसे सिक्योरिटी ट्रेडमार्क प्रोवाइड करती है. ठीक है, अब जब भी आप ट्रेडमार्क कराने जाएं, आप कैसे नाम यूज नहीं कर सकते? सी, इफ द नेम ऑलरेडी एग्जिस्ट, अगर ऐसे नाम के साथ ऑलरेडी कोई मार्केट में है, तो आप उस नाम को वायलेट नहीं कर सकते, स्पेलिंग चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि गवर्नमेंट दो तरीके से चेक करती है, एक थ्रू द स्पेलिंग, सेकेंड थ्रू प्रोनाउंसिएशन. अगर वो कोई एग्जिस्टिंग ब्रांड को पोर्ट्रे करती है तो आप उसे यूज नहीं कर सकते. फॉर एग्जाम्पल, जैसे यहाँ पे जैसे नोकिया ब्रांड का नोकला आप नहीं कर सकते, बीएमडब्ल्यू के कलर कॉम्बिनेशन से बीवाईडी ब्रांड नहीं क्रिएट कर सकते, यू नो स्टारबक्स की जगह पे बक स्टार करके कॉफी शॉप आप नहीं खोल सकते. ये बहुत बड़ी बड़ी ब्रांड्स के इंफ्रिंजमेंट है. सो व्हेनेवर यू वांट टू स्टार्ट अ बिजनेस, थिंक एंड चूज नेम्स विच आर नॉट अवेलेबल विद द रजिस्ट्री, इट विल हेल्प यू. एंड द डेटाबेस इज ओपन, वो डेटाबेस ओपन है, आप एक बार चेक कर सकते हैं एंड देन सिलेक्ट योर नेम. ओके, सी ये कुछ कंपनीज है जिनके ब्रांड नेम की वैल्यूएशन हमने लिखी है. दैट मींस अगर आपको गूगल ब्रांड नेम सिर्फ नाम बाय करना है तो उन्हें $44.3 billion पे करने पड़ेंगे. सिंस डेटा इज मे बी एन ईयर ओल्ड, इससे भी ज्यादा वैल्यू है अभी गूगल की. सिर्फ ब्रांड नेम बाय करना हो तो आपको इतने पैसे देने पड़ेंगे. सो इफ यू आर थिंकिंग ऑफ स्टार्टिंग अ बिजनेस, ट्रेडमार्क की वैल्यूएशन आपके मार्केट रीच, आपके वर्क से इंक्रीज होती है एंड ट्रेडमार्क से आपका ब्रांड नेम सिक्योर होता है. सो इफ यू आर प्लानिंग टू हैव अ यू नो स्टार्टअप इन फ्यू इयर्स, थिंक अबाउट रजिस्टरिंग द नेम सो दैट नोबडी एल्स यूजेस इट. ठीक है, ओके. सो नाउ आई होप कॉपीराइट एंड ट्रेडमार्क आपको क्लियर है. अगर कोई भी डाउट या क्वेरी है, विल बी सॉल्विंग इट एट द एंड. सो मूविंग ऑन टू आवर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, दैट इज पेटेंट. सी, जब हमने कॉपीराइट की बात की तो हमने डिस्कस किया कि वो क्रिएटिविटी को प्रोटेक्ट करता है, क्रिएटिविटी विच डज नॉट हैव अ लॉजिक बिहाइंड इट. अगर मैं एक पेंटिंग बनाती हूँ और उसमें मैंने सन को ब्लू कर दूं तो मुझसे कोई पूछ नहीं आएगा, इट इज एन आर्ट. ठीक है, बट जब पेटेंट की बात करते हैं तो पेटेंट आपके इन्वेंशंस, आइडियाज, मेथड्स, मैकेनिज्म, प्रोडक्ट को प्रोटेक्ट करता है, जिसके पीछे उस क्या लॉजिक है, हाउ इट इज वर्किंग, वॉट इज इट्स इंपॉर्टेंस, ये सब चीजें डिस्क्राइब करने की कैपेबिलिटी हो तो हम पेटेंट फाइल कर सकते हैं. सी, और पेटेंट का डेफिनेशन बहुत ब्यूटीफुल है. वो ऐसा कहता है कि इट इज अ सेट ऑफ राइट्स, एक्सक्लूसिव राइट्स प्रोवाइडेड टू द ओनर फॉर अ फिक्स्ड पीरियड ऑफ टाइम, फॉर अ लिमिटेड पीरियड ऑफ टाइम, फॉर द कंप्लीट डिस्क्लोजर प्रोवाइडेड. दैट मीन्स अब जब भी एक पेटेंट फाइल करने जाते हैं, हमारे पास ऐसे बहुत लोग आते हैं, वो ऐसा कहते हैं कि मैडम ये आइडिया में से मैं थोड़ा छुपा दूं तो कोई और क्रिएट नहीं कर पाएगा. बट सी, सपोज आपने एक छोटा सा पोर्शन हाइड किया, बट द पीपल हु आर इन योर फील्ड कैन रिसर्च थ्रू इट, और अगर उन्हें ये लूप होल दिख गया कि अरे इसमें तो ये फीचर डाला ही नहीं था, ये डाल के मैं पेटेंट फाइल करता हूँ, एंड इफ दे फाइल अ पेटेंट फॉर द सिमिलर आइडिया एडिंग द थिंग विच यू आर हाइडिंग, सो अब उनके पास पेटेंट राइट्स है फॉर द कंसेप्ट विच यू डिड नॉट एड इन टू योर कंसेप्ट. ठीक है,
अब आपको अगर वो प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करना है, आपको पेटेंट राइट्स उस दूसरे बंदे से मांगने पड़ेंगे. सो डू नॉट ट्राई टू हाइड एनीथिंग. भले ही एक लिमिटेड पीरियड के लिए आपको पेटेंट राइट्स मिलता है, बट इफ यू ट्राई टू हाइड एंड समबडी एल्स फाइल्स अगेंस्ट यू, यू विल हैव टू पे रॉयल्टी टू दैट पर्सन. सो डू नॉट हाइड व्हेनेवर यू आर टॉकिंग अबाउट पेटेंट. सो पेटेंट को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है. वन इज यूटिलिटी, सेकेंड इज डिजाइन, एंड थर्ड इज न्यू प्लांट वेराइटी. दैट मीन्स यहाँ पे जीनोमिकली मॉडिफाइड प्लांट्स की बात हो रही है. अब सी आई होप यहाँ पे कोई बायोलॉजिकल सेक्टर से नहीं होगा. सो फर्स्ट विल बी फोकसिंग ऑन यूटिलिटी एंड डिजाइन. ठीक है, अब यूटिलिटी पेटेंट और डिजाइन पेटेंट में क्या डिफरेंस है. यूटिलिटी पेटेंट एक प्रोसेस, मेथड, प्रोडक्ट, मैन्युफैक्चर, कंपोजिशन को सिक्योर करता है. एंड डिजाइन पेटेंट आपके प्रोडक्ट के स्ट्रक्चर को सिक्योर करता है. फॉर एग्जाम्पल, मेरे पास एक वाटर बॉटल है, इमेजिन कीजिए. ठीक है, अब मल्टीपल कंपनीज है जो बॉटल्स मैन्युफैक्चर करती है. आपने कई बार कई ब्रांड्स होंगे, किनले है, बिस्लरी है, ये सब पानी की बॉटल्स मैन्युफैक्चर करती हैं. ठीक है, तो पर सबके पानी की बॉटल की स्ट्रक्चर अलग अलग है. जब मैं एक प्रोडक्ट यूज करती हूँ, उसका वर्किंग मेथड एफिशिएंसी में डिफरेंस नहीं लाती, बट उसके सिर्फ लुक में, अगर जो जिस तरीके से बॉटल दिख रहा है उसके शेप में मैं चेंज लाती हूँ, तो मैं डिजाइन पेटेंट फाइल करती हूँ. नाउ सिमिलरली जब हम पानी की बॉटल की बात करते हैं, तो हम में से कई लोग मिल्टन के बॉटल्स यूज करते होंगे, राइट. अब मिल्टन के बॉटल्स अलग अलग फीचर्स के साथ आते हैं. अगर आप पानी डालो, गर्म पानी डालो, तो मिल्टन का बॉटल उसे 24 आवर्स गर्म रखेगा. आप ठंडा पानी डालो, तो मिल्टन की बॉटल्स आप 24 आवर्स तक उसको पानी को ठंडा रखेगा, राइट. सो जब भी हम एक प्रोडक्ट को प्रॉपर्टी देते हैं या उसकी प्रॉपर्टी को एनहांस करते हैं, तो हम यूटिलिटी पेटेंट फाइल करते हैं. जहां पे मुझे गवर्नमेंट को एक्सप्लेन करना पड़े कि मेरे प्रोडक्ट में क्या कंपोनेंट है, क्या वर्किंग है, उसकी एफिशिएंसी कैसे इंप्रूव हो रही है, क्या एडवांटेजेस हैं, तो मैं यूटिलिटी पेटेंट फाइल कराऊंगी. बट जहां पे मुझे ऐसा लगता है कि देयर इज नॉट मच मॉडिफिकेशन इनटू द वर्किंग और मे बी द फंक्शनैलिटी ऑफ द प्रोडक्ट, आई डेफिनेटली गो फॉर अ डिजाइन पेटेंट फाइलिंग. एंड आप दोनों भी करा सकते हैं. अगर आप यूटिलिटी कराते हैं, तो आप उसकी प्रॉपर्टीज को सिक्योर करते हैं. आप मॉडल एंड यू वांट टू सिक्योर द डिजाइन टू, तो आप डिजाइन पेटेंट भी फाइल कर सकते हैं. ठीक है, सो जब हम पेटेंट की बात करते हैं, हमें बहुत डिफिकल्ट हो जाता है ये बताना कि क्या क्या चीजें पेटेंट करा सकते हैं. सो द सिंपलेस्ट वे इज, गवर्नमेंट ने एक पूरा सेक्शन 3 डिफाइन किया है कि एज पर इंडियन लॉ आप क्या क्या चीजें पेटेंट नहीं करा सकते. तो इससे आपको इजी हो जाएगा टू आइडेंटिफाई कैन योर थिंग व्हिच योर आपका आइडिया है, आपका मेथड है, क्या वो एज पर इंडियन लॉ पेटेंटेबल है कि नहीं. सो पहला जो गवर्नमेंट स्टेट करती है कि आप कोई भी डिस्कवरी करते हैं ऑफ साइंटिफिक प्रिंसिपल और अ फॉर्मुलेशन ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थियोरी, तो आप उसकी पेटेंट नहीं करा सकते. जब साइंटिफिक प्रिंसिपल्स की बात करें, तो लॉ ऑफ मोशन या फिर ग्रेविटी, ऐसी चीजें जो है वो एक थियोरी है और आप ऐसे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स हैं जिनके ऊपर आप पेटेंट नहीं करा सकते. आप उसे डिस्कवरी कह सकते हो, बट नॉट एन इन्वेंशन. अब एब्स्ट्रैक्ट थ्योरी की बात करें, तो आप ऐसी टाइम ट्रैवल, इट्स एन एब्स्ट्रैक्ट थ्योरी फॉर नाउ. आपके पास कोई प्रूफ नहीं है या मशीन नहीं है जिसे आप वो प्रूव कर पाए, सो ऐसी थ्योरी पे आप पेटेंट राइट्स नहीं ले सकते. एज इन्वेंशन आप उसे क्लेम नहीं कर सकते. डिस्कवरी ऑफ एनी लिविंग और नॉन लिविंग सब्सटेंस. सी, जब भी कोई ऐसी चीज जो ऑलरेडी अर्थ पे एग्जिस्ट करती है और आपने सिर्फ उसे ढूंढा, तो उसे डिस्कवरी कहा जाता है. बी इट लिविंग और नॉन लिविंग, इट इज कॉल्ड अ डिस्कवरी. डिस्कवरीज कैन नॉट बी इन्वेंशन. ये चीज आप याद रखिए, कोई चीज एग्जिस्ट करती है और आपने सिर्फ उसे ढूंढा है, तो आप उसे पेटेंट में फाइल नहीं कर सकते. ठीक है, एनी इन्वेंशन विच क्लेम्स एनीथिंग ऑब्वियसली कॉन्ट्ररी टू एस्टैब्लिश नेचुरल लॉ. अगर कोई एक नेचुरल लॉ है, जैसे कि आप इनपुट एनर्जी दोगे तो आउटपुट एनर्जी मिलेगा, इट्स अ फैक्ट, राइट. अगर आप ऐसा करते हो, मेरे पास एक ऐसी मशीन है जिसमें एनर्जी देने की जरूरत नहीं है और वो कंटिन्यूअसली एनर्जी प्रोवाइड करती रहेगी, ऐसे कॉन्सेप्ट्स पे आप पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. ठीक है, दूसरा, इफ एन इन्वेंशन कॉजेस सीरियस प्रेजुडिस टू ह्यूमन एनिमल और प्लांट लाइफ. अगर ऐसी कोई इन्वेंशन है जिससे इंसानों को या जानवरों को या प्लांट्स को तकलीफ हो सकती है, तो आप उस चीज पे पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. बट समथिंग दैट हेल्प्स दीज थिंग्स, जैसे कि पेस्टिसाइड्स,
वो भले ही यू नो कीड़े मकोड़ों के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, बट दे आर एक्चुअली प्रोटेक्टिंग प्लांट्स, हेल्पिंग ह्यूमंस, राइट? सो ऐसी चीजों पे आप पेटेंट फाइल कर सकते हैं, राइट? द मियर डिस्कवरी ऑफ अ न्यू फॉर्म ऑफ नोन सब्सटेंस, कोई एक प्रोडक्ट है वो एक नोन फॉर्म में है, आपने सिर्फ उसका फॉर्म बदला, ना ही उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स में चेंज है, ना ही उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स में कोई एनहांसमेंट है उसकी यूटिलाइजेशन से, तो आप उस पर पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. एंड मियर अरेंजमेंट और रीअरेंजमेंट और ड्यूप्लीकेशन ऑफ अ डिवाइस, सी ये समझना हमें बहुत जरूरी है. अगर आपके पास दो अलग अलग डिवाइस है और आपने सिर्फ उसे मर्ज किया, ठीक है, लाइक फॉर एग्जाम्पल आपके पास एक ऐसा, आपके पास एक चेयर है और उसमें आपने एक टॉर्च को अटैच कर दिया सेलो टेप से, बोलोगे इट्स अ न्यू इन्वेंशन, अभी तक कोई चेयर नहीं था जिसमें टॉर्च अटैच था तो मैंने अटैच कर दिया, पर दोनों प्रोडक्ट की वर्किंग इंडिविजुअल है. मैं चेयर पे बैठूं तो चेयर भी वैसे ही फंक्शन कर रही है, और टॉर्च को ऑन ऑफ करने के लिए मुझे उसका बटन तो यूज करना ही पड़ेगा. सो द बोथ डिवाइसेस आर वर्किंग सेपरेटली इंडिविजुअली, तो आप पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. बट अगर आपने एक ऐसा चेयर विद टॉर्च लाइट लाइट सिस्टम बनाया है कि जिसमें बैठूं तो लाइट चालू हो, मैं खड़ी हो जाऊं तो लाइट ऑफ हो जाए, और मेरे जो मोशन है, मैं बैठ रही हूँ उठ रही हूँ, उसके वजह से उस टॉर्च की बैटरी चार्ज होती है, समथिंग ऑफ दैट कंसेप्ट. तो आपके दोनों डिवाइस इंटरकनेक्टेड हैं, ऐसा कंसेप्ट हो तो आप पेटेंट फाइल कर सकते हो. ओके. और इंडिया में अ मेथड ऑफ एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर, मतलब आप प्लांट्स उगाते हैं पौधे उगाते हैं, उसका कोई मेथड है तो आप पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. इफ इट्स अ नेचुरल मेथड जिससे आप प्लांट्स या एग्रीकल्चर के वर्क को हेल्प कर रहे हैं, तो इंडिया में पेटेंट नहीं करा सकते, बिकॉज इंडिया इज एन एग्रीकल्चर बेस्ड कंट्री. ठीक है. अ मेथड ऑफ मेडिकल सर्जरीज, डायग्नोस्टिक्स, थेरेप्यूटिक और अदर्स, तो भी आप उसे इंडिया में पेटेंट नहीं करा सकते. आप किसी को ट्रीट करने का कोई मेथड है आपके पास तो आप पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. ठीक है. दूसरा, प्लांट एनिमल्स और माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है और आपने सिर्फ ढूंढा है, तो आप उस पर पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. बट उसे जेनेटिकली इंजीनियर किया गया है, आप उसे मॉडिफाई कर रहे हैं, कुछ नया सेल्स या माइक्रो ऑर्गेनिजम्स बना रहे हैं, तो आप उस पर पेटेंट फाइल कर सकते हैं. इंडिया में मैथमेटिकल और बिजनेस मेथड और अ कंप्यूटर प्रोग्राम एज पर एल्गोरिदम, इसे पेटेंट नहीं किया जा सकता. That means, आपके पास एक मैथमेटिकल इक्वेशन है या सोल्यूशन है टू अ बिग प्रॉब्लम, तो आप पेटेंट नहीं करा सकते. आपके पास एक बिजनेस मॉडल है, अ वर्किंग मेथोडोलॉजी है जिससे आपका कोई बिजनेस एस्टैब्लिश हो सकता है, लाइक ऑनलाइन सेलिंग, ठीक है, जैसे फ्लिपकार्ट का कंसेप्ट है या ओयो का कंसेप्ट है, ऐसी चीजें इंडिया में पेटेंट नहीं हो सकती. दूसरा, कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या एल्गोरिदम हो तो भी आप उसे पेटेंट नहीं फाइल कर सकते. ठीक है. जैसे आप कोई मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप करते हो तो आप पेटेंट फाइल नहीं कर सकते. बट आपने एक सॉफ्टवेयर बनाया है जिसको एक हार्डवेयर के साथ आप लिंक कर सकते हो, एंड एक हार्डवेयर की पूरी फंक्शनैलिटी वो सॉफ्टवेयर की वजह से चल रही हो, देन वी कैन फाइंड मेथड टू फाइल पेटेंट. सी देर आर ऑलवेज लूपहोल्स टू दीज थिंग्स. अगर आप में से कोई एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में है या सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहा है एंड यू वांट टू हैव पेटेंट ओवर इट, यू कैन एनी टाइम कॉन्टैक्ट अस, विल हेल्प यू विद रिगार्ड्स टू द सेम. ठीक है. एन इन्वेंशन विद इफेक्ट इज अ ट्रेडिशनल नॉलेज, दैट मीन्स आयुर्वेदा, योगा, जो चीजें आपको एंसेस्ट्रल तरीके से आई हुई है, आपको ऑलरेडी उसका नॉलेज था या लोग उसे यूज कर रहे थे, ऐसे कंसेप्ट्स पे भी इंडिया में पेटेंट नहीं किया जा सकता. सी वी आर टॉकिंग अबाउट इंडिया. जब भी हम अभी डिस्कस कर रहे हैं, कुछ कंट्रीज है जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर को भी पेटेंट देती है, ट्रेडिशनल नॉलेज का भी पेटेंट करती है, बट राइट नाउ व्हाट वी आर डिस्कसिंग इज एज अ पार्ट ऑफ इंडिया, यू कैन नॉट फाइल पेटेंट ऑन दीस थिंग्स. ठीक है. बट पेटेंट वर्ल्ड की सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि 90% ऑफ पेटेंट व्हिच आर बीइंग फाइल्ड, वो मॉडिफिकेशंस और इम्प्रूवमेंट्स पे फाइल की गई है. That means product already exist करता है and मुझे मजा नहीं आई, ठीक है, और मैंने उसमें 1% modification किया है, तो 1% पे भी मैं patent file कर सकती हूँ. हर company, आप जितने भी companies देखते हैं या जो भी चीजें modify हो रही हैं, हर एक concept जब भी modify हुआ है उस पर patent file हो सकता है. ठीक है. This is one of the very good examples. पहले gramophone हुआ करते थे, उसके बाद tape recorders आए, CD players, walkman, iPods, ये सभी इंस्ट्रूमेंट को बाय डिफॉल्ट
हम म्यूजिक सुनने के लिए यूज करते थे राइट, बट किसी ना किसी ने तो ऐसा सोचा होगा ना कि मुझे चलते चलते म्यूजिक सुनना है, तो इट इज फिजिकली इम्पॉसिबल कि मैं वो बड़ा हैवी ग्रामोफोन हाथ में उठाऊ और वॉक करूं, बट किसी ने वॉकमैन का इन्वेंशन किया जिसे मैं सिर्फ प्लग इन कर सकती हूँ, आई कैन वॉक ऑन द स्ट्रीट लिसनिंग टू द म्यूजिक राइट। सो हर एक चीज जब भी इम्प्रोवाइज हुई है, इम्प्रूव हुई है या उसमें कुछ भी मॉडिफिकेशन हुआ है तो आप उस पर पेटेंट फाइल कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप सब मोबाइल फोन यूज करते होंगे राइट, पहले एसटीडी पीसीओ में जाके लोग बात करते थे, उसके बाद लैंडलाइंस आए, कॉर्डलेसेस आए, अब मोबाइल फोन्स देखिए एवरी मंथ मे बी यू कैन से और मे बी एवरी वीक देयर इज अ कंपनी लॉन्चिंग अ न्यू फोन विद एनहांस्ड फीचर्स। जब भी उसके डिजाइन स्ट्रक्चर्स पे, उसके लुक एंड फील पे, उसके फीचर्स में 1% भी मॉडिफिकेशन होता है, देयर आर पीपल ओनिंग पेटेंट्स ऑन इट। ठीक है, अब पेटेंट की जब हम बात करते हैं, इट इज नॉट नेसेसरी कि जब भी आप इनोवेशन करें उसका आउटपुट वही आए जो आपने एक्सपेक्ट किया था। कई बार ऐसा होता है कि यू वॉन्टेड समथिंग एंड द आउटपुट इज समथिंग एल्स राइट। अब इसका एग्जाम्पल इधर एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, देयर वाज अ साइंटिस्ट कॉल्ड स्पेंसर सिल्वर। नाउ ही वाज अ केमिकल इंजीनियर एंड वाज डेवलपिंग अ स्ट्रॉन्ग ग्लू, दैट मींस वो एक ऐसा गम डेवलप कर रहे थे जिससे दुनिया की सारी चीजें चिपक सके, मे बी इट्स प्लास्टिक, वुड, समथिंग लाइक दैट। बट थ्रू आउट हिज एक्सपेरिमेंट डाउन इन द ईयर 1968 जब उनका प्रोडक्ट रेडी हुआ तो उन्हें पता चला कि उनका ग्लू इंस्टेड ऑफ बीइंग स्ट्रॉन्ग इट हैड वीक कैरेक्टरिस्टिक्स, दैट मींस उनके ग्लू से तो उसने बोला मैं फिर भी पेटेंट फाइल कराऊंगा, मेरे पास एक ऐसा ग्लू है जिससे कुछ नहीं चिपक रहा, इट हैज द सेम कैरेक्टरिस्टिक्स बट स्टिल आई कैन नॉट स्टिक एनीथिंग यूजफुल फ्रॉम इट। ठीक है, अब 1970 में उनके एक बहुत अच्छे फ्रेंड थे आर्थर फ्राई, वो क्या कर रहे थे, एक वो बहुत अपने किताबों में जो नोट्स लिखते हैं ना वो नोट्स को अपने बुक्स के पेजेस के साथ स्टेपल कर रहे थे। स्पेंसर एकदम अम्यूजिंगली उसको पूछता है कि व्हाई आर यू ट्राइंग टू स्पॉइल योर बुक, इज लाइक लोग किताब पढ़ने को ले जाते हैं फिर नोट्स खो देते हैं एंड देन आई हैव टू यू नो रीराइट दोस थिंग्स व्हिच आर वेरी इंपॉर्टेंट टू मी, सो आई डिसाइडेड टू हैव अ परमानेंट सॉल्यूशन, इज लाइक if you don't mind I have a glue to experiment with. So Arthur was really confused, he was like you want to literally spoil my book, he's like no, it was not able to stick anything but maybe the design is a patent by some one or the other company. theek hai, aapke liye wo toothbrush ki value kitni hai, subah uth ke brush kiya aap nikal aaye, but to the company like maybe Colgate, un wo kya karti hai, toothpaste toothbrushes manufacture karti hai, unke liye har ek product it's important and it is patented. Aapko pata hai Gillette, the company Gillette, you know what they make right, razors and shaving kits and everything, unki company ka 73% valuation, that is the value, the worth 73% is IPR, unke patents copyright or trademark se unki company ka 73% ka valuation hai, that is the importance of IPR. theek hai, अब हम समझेंगे कि कुछ कंपनीज ने अपने खुद के प्रोडक्ट्स की यूटिलिटी एंड डिजाइन पेटेंट पैरेलली फाइल किए हैं। दिस विल हेल्प यू टू अंडरस्टैंड कि अगर आपका एक प्रोडक्ट है तो आपको उसका यूटिलिटी कराना चाहिए या डिजाइन कराना चाहिए या दोनों कराना इंपॉर्टेंट है एंड व्हाई इज इट इंपॉर्टेंट। सी एप्पल, वी ऑल नो दैट कंपनी, उन्होंने एक वॉच के जो क्लास्प होता है ना जहां से आप लॉक और अनलॉक करते हैं या अपने रिस्ट का साइज एडजस्ट करते हैं, तो उसके वर्किंग मैकेनिज्म उन्होंने डिजाइन किया और वो वर्किंग मैकेनिज्म पे उन्होंने यूटिलिटी पेटेंट फाइल किया। उन्होंने कहा कि जब लोगों की कलाई यू नो रिस्ट का साइज चेंज होता है सो यूजुअली पीपल प्रेफर कटिंग इट और मे बी यू नो एडजस्टिंग इट इन अ डिफरेंट वे व्हिच इज नॉट कंफर्टेबल। ठीक है, सो उन्होंने एक सेल्फ एडजस्टिंग क्लास्प डिजाइन किया जिससे यूज करके आप आपके रिस्ट वॉच का जो स्ट्रैप है उसका साइज मैनेज कर सकते हैं। Now, when they had that concept, जो उसका वर्किंग है, मेथड है, कंपोनेंट्स है, उस पे उन्होंने यूटिलिटी पेटेंट फाइल किया। Now, when they decided to have the same design onto their products, मतलब उनके प्रोडक्ट्स के लिए जब उन्होंने डेवलप किया तो उसका जो हर एक डिजाइन है उसे उन्होंने डिजाइन पेटेंट ने प्रोटेक्ट किया। अब इसका इंपॉर्टेंस क्यों है, सी आप जब भी पेटेंट फाइल करना चाहते हैं तो आपके पास फर्स्ट प्रोडक्ट की जरूरत नहीं है, यू डोंट नीड अ प्रोटोटाइप टू फाइल अ प्रोडक्ट पेटेंट।
सेकंड, आप किसी के भी प्रोडक्ट पे पेटेंट फाइल कर सकते हैं. नाउ सपोज कीजिए एप्पल ने यूटिलिटी पेटेंट फाइल किया एक कंसेप्ट पे, और मैंने ऐसा डिजाइन किया कि अगर एप्पल वॉचेस हो उसका क्लैस्प हो जिसमें ये मैकेनिज्म है तो वो इस तरीके से दिखेगा, इट विल लुक लाइक दिस, एंड आई विल फाइल अ डिजाइन पेटेंट ऑन इट. डिजाइन पेटेंट रजिस्ट्रीज अलग है, दे वर्क ओनली लुकिंग इनटू द डिजाइन, उनको वर्किंग से कुछ लेना देना नहीं है. सो नाउ व्हाट आई डिड इज डिजाइन्ड अ सिमिलर वर्किंग क्लैस्प ऑन एन एप्पल रिस्ट वॉच. अब अगर एप्पल को खुद के प्रोडक्ट्स के लिए सिमिलर डिजाइन बनाना है, दे विल हैव टू बाय द पेटेंट राइट्स फ्रॉम मी. So can you see what difficulty I put Apple into? उनके पास भले ही utility design, utility पे patent है, but अगर same design उन्हें use करना है, they'll have to buy the rights from me. So ऐसा ना हो, इसलिए multinational companies अपने design पे utility patent and design patent दोनों parallelly file करती हैं. ठीक है? See, this is also a very good example of Apple. हम सबने अभी foldable mobile phones का concept तो देख ही लिया, right? अब LG company owns the right for the foldable mobile display screen. मतलब उनके पास ऐसे rights हैं जिसकी display screen fold होती है, right? अब Apple ने बोला what can we create जिसकी market value की वजह से we can earn some income out of it. तो उन्होंने ऐसा बोला जितने भी foldable phones हैं that is okay, but we will create a concept called foldable mobile covers for electronic device. अब benefit देखिए, जब भी हम नॉर्मल कवर को फोल्डेबल फोन के साथ यूज करते हैं तो उसके साइड से सब बल्ज होगा, क्योंकि ऑब्वियसली दे आर नॉट एडजस्टिंग, दे आर नॉट मेड टू बेंड, राइट? अब इमेजिन कीजिए आपके हाथ में एक 45 या 1 लाख का फोन है, 45,000 टू 1 लाख का फोन है, और उसका कवर बिल्कुल टैकी दिखे, वो फोल्ड करो और वो बल्ज हो, इट डज नॉट क्रिएट अ गुड इंप्रेशन. सो एप्पल ने एक सेल्फ एडजस्टिंग मोबाइल कवर का ऐसा यू नो कंसेप्ट डिजाइन किया जिससे जब भी वो फोन फोल्ड होता है तो वो कवर भी उसका शेप ट्रैक करके वो बेंड होगा. सो इमेजिन जितनी मोबाइल बिकती है उससे ज्यादा मोबाइल कवर्स मार्केट में सेल होते हैं. इमेजिन द इनकम एप्पल कैन अर्न आउट ऑफ इट, राइट? और जब उन्होंने सिमिलर कंसेप्ट को अपने मोबाइल कवर्स के लिए डिजाइन किया तो वो डिजाइन पे उन्होंने पेटेंट फाइल किया. डिजाइन पेटेंट फाइल किया, कंसेप्ट को प्रोटेक्ट किया यूटिलिटी से, उसके स्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट किया डिजाइन पेटेंट से. सो आई होप आपको दोनों का इंपॉर्टेंस एंड आपके प्रोडक्ट में कैसे इम्प्लाई होगा वो आपको अंडरस्टैंडिंग मिल गई होगी. अब ये अलग अलग नीडल्स हैं, ओके, जो सुई धागा हम यूज करते हैं उसका भी पेटेंट है. सी एन एंटायर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन टेक यू नो टुक प्लेस जब वो नीडल की आई का पोजिशन टॉप से बॉटम में शिफ्ट हुआ. यूजली लोग हैंड से निटिंग कर रहे थे, राइट? सुई धागा हाथ से यूज कर रहे थे, इट वॉज सो डिफिकल्ट. अब पूरे एक इंडस्ट्री, एक स्विंग इंडस्ट्री स्टार्ट हुई जब उन्होंने वही नीडल को मशीन्स में इम्प्लाई करना शुरू किया. हर एक क्लोदिंग के लिए अलग अलग नीडल्स डिजाइन की गई, सभी नीडल्स के डिजाइन पेटेंटेड है. एक छोटी सी इवन सेफ्टी पिन हैड अ पेटेंट इन द ईयर 1992. सो अलग अलग चीज, जो छोटी छोटी चीज आप यूज कर रहे हो, यू आर टचिंग इन योर एंटायर डे, इज पेटेंटेड. ठीक है? एक एप्पल फोन, व्हेन यू होल्ड एन एप्पल फोन, इट हैज मोर देन 200 पेटेंट्स इन इट. सी जब हम एप्पल की बात करते हैं लोगों को ऐसा लगता है हाँ बड़ी ब्रांड है बस ज्यादा पैसे लेती है, इट्स नॉट लाइक दैट. दे आर वेरी हार्ड वर्किंग कंपनी, उनके छोटे छोटे अपैरेटस आर पेटेंटेड, इवन उनके स्क्रू, उनका स्क्रू ड्राइवर्स आर पेटेंटेड. यस आई नो इट्स अ वे ऑफ अर्निंग, बट इमेजिन द हार्ड वर्क दे पुट इनटू मेकिंग अ प्रोडक्ट एंटायरली नोवेल एंड पेटेंटेड, राइट? अब हम कुछ एग्जांपल्स देखेंगे विच हैव बीन फाइल्ड बाय मेगा जायंट्स कंपनी. ये हमें एक अंडरस्टैंडिंग देगा कि बड़ी कंपनी हो, फील्ड जो भी हो, कैसे छोटी छोटी कंसेप्ट्स को पेटेंट फाइल कर सकते हैं, हाउ वी कैन थिंक इनटू कन्वर्टिंग आर प्रोजेक्ट्स इनटू पेटेंटेबल कंसेप्ट्स. ठीक है? अब अमेजॉन कंपनी के बारे में हम सब जानते हैं, दे आर इनटू डिलीवरिंग प्रोडक्ट्स. अब उन्होंने ड्रोन्स डेवलप किए हैं. उनका सबसे पहला जो ड्रोन कंसेप्ट था उन्होंने ऐसा कहा कि वी हैव मेड सर्च ड्रोन्स. दैट मींस जब बहुत सारे लोग जमा होते हैं ना, इन लाइक कुंभ का मेला आप समझ लीजिए, अब वहां पे देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु गैदर टू यू नो फॉर ऑल द होली पर्पसेस, मे बी सम अदर प्लेसेस जहां पे देयर आर ग्रुप ऑफ पीपल हु हैव जॉइंड, एंड इफ समबडी गोज मिसिंग
it is physically very difficult to go into the crowd and look for that person. तो उन्होंने एक ऐसा ड्रोन डेवलप किया जिसमें से उसके इमेज फाइल फीड करो तो ड्रोन बाय फ्लाइंग अबाउट द एंटायर क्राउड कैन एक्चुअली ट्रैक दैट पर्सन वेरी क्विकली इन एन इजियर फॉर्मेट एंड विदाउट हार्मिंग एनीबॉडी. सी पॉसिबल है अगर मैं क्राउड में जाऊं ढूंढने किसी को तो मैं शायद हर्ट हो सकती हूं. व्हेन इट्स अ ड्रोन इट्स फ्लाइंग अबाउट इट हैज मोर रडार स्पेस टू लुक इनटू और ऐसे कंसेप्ट पे अमेज़न के पास पेटेंट है. दूसरा आइडिया उन्होंने ऐसा डेवलप किया कि अंडरग्राउंड डिलीवरी सिस्टम. सी इंडिया में भले ही अभी सबवे या यू नो टनल सिस्टम्स है नहीं बट बाकी बाहर की कंट्रीज में बहुत इजीली लोग अंडर द ग्राउंड ट्रैवल करते हैं चीजें ट्रांसपोर्ट होती हैं. तो उन्होंने एक ड्रोन सिस्टम ऐसा डेवलप किया जो प्रोडक्ट को लेगी और अंडरग्राउंड टनल सिस्टम्स और जो सबवेज है उसे यूज करके प्रोडक्ट डेवलप करेगी. ड्रोन को जब एयर में फ्लाई करना होता है तो काफी नॉर्म्स और काफी गवर्नमेंट यू नो रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करना पड़ता है ऑब्वियस टू ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस. बट जब मैं अंडरग्राउंड की बात करती हूँ तो चीजें ज्यादा सिंपल हो सकती हैं. तो भले ही अबाउ द इन द स्काई फ्लाई करने वाले मल्टीपल ड्रोन आइडियाज हो बट अमेजोन ने ऐसा कहा कि अगर अंडरग्राउंड से ड्राइव यू नो अंडरग्राउंड पाथ को फॉलो करके ट्रैक करके अगर डिलीवरी करती है तो उस आइडिया पे राइट्स इनके. तो अगर आपके पास सेम कंसेप्ट है बट यूटिलाइजेशन अलग अलग है तो आप उस पर पेटेंट फाइल कर सकते हैं. गूगल के पास एक ऐसा सिस्टम है जहां पे वो उन्होंने टॉकिंग टैटू डेवलप किया. दैट मींस वो टैटू आपके आर्म पे लगा रहेगा और आपका फोन कहीं पे भी है. यू यूजिंग द टैटू यू कैन कम्युनिकेट विद योर फोन कमांड योर फोन एंड यू कैन यूज इट. जरूरी नहीं कि फोन हमेशा आपके पास रहे. यू कैन यूज योर टैटू टू कम्युनिकेट थ्रू योर फोन. ठीक है. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है क्योंकि आपको ये समझना जरूरी है कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं एक स्कॉलर हैं एक रिसर्चर हैं तो आपको पेटेंट की क्या इंपॉर्टेंस है. सी पेटेंट के बारे में जब भी हम बात करते हैं जब हम यूटिलिटी और डिजाइन की बात करते हैं काफी मिसकंसेप्शंस हैं. फर्स्ट क्लियर कीजिए अगर आपको पेटेंट फाइल करना है तो आपको प्रोटोटाइप की जरूरत नहीं है. यू डोंट नीड द प्रोडक्ट टू प्रूव दैट द आइडिया इज नॉवल. आपके पास अगर एक रिटन डॉक्यूमेंट है जिसके बेसिस पे आप बता सको कि वो कैसे वर्क करता है क्या कंपोनेंट्स है और अगर आप थियोरेटिकली प्रूव कर पाए तो आप पेटेंट फाइल कर सकते हैं. ठीक है. एंड आप डिजाइन पेटेंट अगर फाइल करते हैं सी लोग ऐसा कह रहे हैं कि बहुत टाइम लगता है पेटेंट रजिस्टर होने में मे बी बट डिजाइन पेटेंट इट टेक्स अराउंड 3 months मे बी लेस बट 3 months पे आपके पास एक सर्टिफिकेट हो सकता है. इट इज दैट इजी. आपको सिर्फ 7 views आपके जो भी प्रोडक्ट है उसका फ्रंट व्यू बैक व्यू टॉप बॉटम लेफ्ट राइट व्यू लेके अगर आप गवर्नमेंट में सबमिट करते हैं विद इन 3 months यू कैन हैव अ ग्रांटेड डिजाइन पेटेंट. सो आप उसका एडवांटेज उठा सकते हैं. यू कैन इम्प्रूव योर रेज्यूमेज. अब उसके एडवांटेजेस क्या क्या है. यू कैन हैव एन इंटरनेशनल रिकॉग्निशन. ऑब्वियसली जब आप पेटेंट फाइल करते हैं पूरे वर्ल्ड में यू विल बी द ओनली पर्सन हु ओन्स राइट ऑन दैट कंसेप्ट पूरे वर्ल्ड में. ठीक है. सेकेंड एम्प्लीफाइड स्कॉलरशिप ऑफर्स. वी हैव सीन मल्टीपल स्टूडेंट्स जो पेटेंट फाइल सी आप अगर आउट ऑफ इंडिया जाने की कोशिश कर रहे हैं गेट इन टू अ बेटर कॉलेज आप सबका प्रोफाइल विल बी द सेम स्टूडेंट्स मल्टीपल इवेंट्स या फिर यू नो गुड ग्रेड्स. द ओनली थिंग दैट कैन मेक यू आउटस्टैंड द क्राउड इज पेटेंट फाइलिंग. आपके आप ऐसा कहेंगे कि हमारे पास यू नो एंड इफ यू आर आउटस्टैंडिंग आपको इजिली स्कॉलरशिप्स ऑफर होते हैं. ऑब्वियसली द कॉलेज वॉन्ट गुड पीपल हु कैन थिंक एक्चुअली आउट ऑफ द बॉक्स राइट. एंड आउट ऑफ द बॉक्स क्या है इट्स अ न्यू आइडिया इट्स अ न्यू कंसेप्ट एंड वॉट कैन प्रूव दैट इट इज न्यू पेटेंट कैन प्रूव. वो बेनिफिट आप ले सकते हैं. मल्टीपल रिसर्च फंडिंग्स. आपके प्रोफेसर्स को पता होगा कि हाउ डिफिकल्ट इट इज टू गेट फंडिंग फॉर द वर्क यू आर डूइंग बट इफ यू हैव अ पेटेंट ओवर इट यू कैन इजिली गेट फंडिंग बिकॉज इट प्रूव्स दैट इट्स अ नोवल आइडिया. इंडस्ट्रियल जॉब ऑफरिंग. आपके रेज्यूमेस तब आप जब भी प्लेसमेंट में बैठेंगे देयर मे बी 300 स्टूडेंट्स हु आर सिटिंग पैरेलल टू यू राइट 300 और 800 मे बी. अब सबके रेज्यूमेस सेम वही एक्टिविटीज वही हॉबीज. द ओनली थिंग दैट कैन मेक यू स्टैंड आउट ऑफ द एंटायर क्राउड इज यू हैव अ पेटेंट रिटन इन इट. सी वी हैव वर्कड विद द इंडस्ट्रीज. हमें पता है कि अभी भी इंडिया में आईपीआर को लेकर नॉलेज कम है. People are not that aware. And imagine कीजिए आप जब interview में बैठेंगे और आपके पास already patents हैं या copyrights हैं जिसके बारे में आपके interviewer को भी नहीं पता कि how it is done and you have done it yourself. It creates a different impression.
ठीक है, इन रॉयल्टी इनकम ऑब्वियसली यू हैव एन आइडिया, यू डोंट हैव टू मैन्युफैक्चर इट, यू कैन वेट टिल समबडी मिसयूजेस इट एंड यू कैन जस्ट सेंड हिम अ लीगल नोटिस विद द पेटेंट एप्लीकेशन नंबर टू क्लेम योर राइट्स. कितना इजी है घर बैठे बैठे कमाने का भी, दिस इज अ वेरी गुड यू नो अपॉर्चुनिटी. सिर्फ आपको पेटेंट कराना है, यू कैन वेट टिल समबडी यूजेस इट एंड यू कैन नाउ क्लेम अगेंस्ट देम. ठीक है, हैव अ स्टार्टअप. अगर आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं एंड आप स्टार्टअप में रजिस्टर करना चाहते हैं, गवर्नमेंट के बहुत सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस है, बट द इजिएस्ट वन इज टू फाइल अ पेटेंट, बिकॉज स्टार्टअप में वन ऑफ द इजिएस्ट नॉर्म इज टू हैव अ पेटेंट राइट. तो आप उसका एडवांटेज उठा सकते हैं. ठीक है, अगर आप एक प्रोफेसर हैं एंड यू आर बिल्डिंग द फ्यूचर ऑफ द कंट्री राइट, सो अगर आपके पास पेटेंट है तो ऑब्वियसली आप देख सकते हैं कि जो CAS क्राइटेरियन है उसमें एक पेपर जो आप पब्लिश करते हैं, यू वर्क सो हार्ड टू पब्लिश अ पेपर, उसके सिर्फ 10 पॉइंटर्स हैं अगर आप एक सोल ऑथर हैं, एंड बट एक पेटेंट की 50 पॉइंट्स हैं. सो आप वो एडवांटेज उठा सकते हैं. इफ यू हैव अ पेटेंट इट्स ऑलरेडी अ नोवल कंसेप्ट, उस पर आप मल्टीपल पेपर्स लिख सकते हैं, सो आप वो एडवांटेज उठाइए. वर्ल्ड रिकग्निशन, ऑब्वियसली एज आई टोल्ड यू विल बी द 1% इन द एंटायर वर्ल्ड हु हैज राइट्स ऑन दैट आइडिया. Intensified research fundings, industrial academic collaborations. If you have worked in a sector जो industries में अभी ongoing है, तो आप उनके साथ discussions कर सकते हैं, उनको सलाह दे सकते हैं. ठीक है, industrial avenues, industrial consultancy, royalty income, entrepreneurship. All these doors open up for you if you have IPR in your profile. It helps you to upbring your profile. ये आपकी profiles को improve कर सकता है, and it can you know make you help you to you know interact with the industry easily. ठीक है, as an institute I think you're quite aware हर एक aggregation जो भी होते हैं aggregations, तो उसमें IPR के एक different scoring ही होता है. Right now I think we have multiple colleges with good infrastructure, good faculties, good labs and everything, but the only thing which can prove that the college is helping the society is with the IPR filing. अगर आपके profile में patents है, designs है, copyrights है, तो वो आपको advantage देता है कि आपकी institute is you know devoting yourself to the society, giving something to the society, right? And with that the patent filings can help. अब हम कुछ patent valuations की बात करेंगे. See this is important just to help you to understand कि कई लोग ऐसा बोलते हैं अगर patent file किया मैंने productionize नहीं किया तो क्या फायदा. There is a big company in USA called Vernetex. Vernetex mein sirf 14 employees hai. There are 14 employees and what you know what they do, wo sirf baithte hain, idea develop karte hain aur us pe patent file karte hain. They are working in the upcoming technology in the field of computer sciences. Ab wo kya karte hain, they unka jo idea hai jo unhone patent karaya hai use wo license karte hain to big companies like Microsoft, Samsung, Apple, Google, इनको वो सिर्फ license करते हैं. 14 जन की company, they sit, discuss an idea, have patent rights over it and just sell those ideas. They are not creating products, they are not creating anything else out of the ideas they have developed. ये benefit आपको patent provide करता है. Right? Here is an example of a Punjab University professors. उन्होंने एप्पल के iOS प्लेटफॉर्म पे वर्क किया. दे हैड पेटेंट राइट्स ऑन दैट कॉन्सेप्ट. दे फाइल्ड पेटेंट इन इंडिया एंड यूएसए. अब हुआ ऐसा कि एप्पल ने उनके सेम फीचर्स को अपने iOS 6s फोन में यूज किया, नोइंगली अनोइंगली, बट देयर आइडिया वाज इन्फ्रिंज्ड बाय अ बिग कंपनी कॉल्ड एप्पल एंड दे फाइल्ड एन इन्फ्रिंजमेंट केस अगेंस्ट एप्पल, क्लेमिंग अ लॉसूट फॉर 5600 crore damages was paid for by Apple because इनके idea को उन्होंने अपने system में इनके permission के बगैर use किया. That is the benefit of file. Okay, see as a part of India, आपको ये patents कराना क्यों जरूरी है? See patent filing से सिर्फ आप अपना profile, आपके college का profile या you know नहीं आप enhance करते, but as a part of India, as a part of this country, ये important है. See, in the year 2019, China ने 15,40,000 patent file किए, 15 lakh. COVID, everything apart, but just last year, they were able to file 15 lakh patent, और उसकी comparison में US ने सिर्फ 5,97,000 patent file किए. That means, China is
having rights over 10 lakh more products than US already has. And in that chart, India is at the 7th rank with only, you know, 50,000 patents. India is such a gigantic country with such enormous population. और फिर भी हमारे पेटेंट काउंट सिर्फ 50,000 है. उस 50,000 में से भी 60% पेटेंट्स वो हैं जो बाहर की कंट्रीज से कंपनीज ने आके फाइल किया है. मे बी सैमसंग, मे बी गूगल, मे बी अमेजोन, दे हैव फाइल्ड दोस पेटेंट्स इन इंडिया. और उनका काउंट तो आएगा ही क्योंकि इंडियन फाइलिंग है. इंडिया के बहुत कम पोर्शन है जिन्होंने पेटेंट फाइल किया है. एंड नाउ यू टॉक अबाउट कॉम्पिटिशन, देर इज नो कॉम्पिटिशन. अगर आप प्लेसमेंट में बैठते हैं, आप स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई करते हैं, वेयर इज द कॉम्पिटिशन? जब सारे पेटेंट्स जो फाइल हो रहे हैं वो है कहाँ? सो इफ यू हैव अ पेटेंट इन योर प्रोफाइल, दिस कैन हेल्प यू. ओके, सो आई थिंक इफ एनीबडी ऑफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, वी कैन प्रोसीड अहेड विद द क्वेश्चन एंड आंसर राउंड. Surbhi ma'am, if anybody has any question, we can move on to the question and answer. Okay, thank you so much ma'am for making an understand about IPR. And there's one question ma'am. What is the cost of filing the technology or automobile patent? If you want to file a utility patent, maybe in India, if you're filing it as an individual, the costing will come around 6,500. If you're filing with locals, so the costing will come around 6,500, because there is a form 1 fees and there is a form 18 fees which needs to be submitted. That's it. Ma'am, there is one more question. Can automobile, two-wheeler running on alternative fuel or energy storage system like compressed air, spring expansion system, be patented if it's practical or working? Drew sir, do you want to address the question? Okay. Ma'am, you can file patent on such concepts if it is, you will have to, and the person who is applying for the patent will have to inform the government what are the components, what is the working, what are the system that is involved in the working. You can file on natural hybrid systems and using natural source of energy. Yeah, but before filing, because there are so many companies working in the automobile industry, you have to go through a prior art verification. The databases like Google Patents, WIPO, IP India can help you identify if there are similar ideas which has already been filed in the sector, which will help you not to invest much and in modifying the idea from with respect to what has already been filed. You should go for a patent first before filing a patent. But yes, filing in this field is allowed. Ma'am, one more question from participants. Already decided the name of my company, and I checked online, no company exists with such a name. So can I file patent for that name? Ma'am, after the entire session, they again got confused between patent and trademark. Okay, so let me again brief it. If you want to secure a brand name for your company, it will go under trademark filing. That is why people have TM or R symbol above their name or logo. And yes, if the branding is exclusive, you can go for a trademark filing. There is an option for trademark filing. You can definitely opt for it. Okay, ma'am. Thank you. Does anyone want to ask any question? You can put your question in chat box. Ma'am, question, how to check that a product in the market patented or not? Okay, see, there are few databases.
every country, whoever files patent, they have to publish the accepted patent on their website. So like in India, there is a here in India, the official site is ipindia.nic.in. That is the official website of India. You can go inside that. There is an option called patent search. You can insert keywords and search if there are any related patent filed in India. Similarly, if you are very fresh into this field of IPR, the first thing you need to do is go down to Google Patent, look, you can insert your keywords and check if there are any related ideas. Second is IP India. Third is WIPO. WIPO is World Intellectual Property Organization. Their websites provides you with a database of more than 173 countries who are member of these organizations. So the patent filed in all these countries can be viewed there. So you can actually go down, insert your keywords and check if any related concepts have already been filed. Ma'am, there's one more question. Cost to file a trademark. If you are a small entity, maybe a startup or maybe an individual filing it, the government fees is 4,500. The costing of trademark is, I think, the most in IPR filing, because trademark is usually considered as business related. So the costing of trademark filing is a bit more than patent and copyright filing. Copyright filing is very, I think, lowest cost. It costs only 500 to file a copyright. So if you have a software, maybe website or something like that, you should go for a copyright filing. We just saw a question. Ma'am, one more question. Creative way to generate electricity can be patented or not? Definitely, ma'am. If there is a mechanism, but they are creating the electricity, that needs to be explained. You cannot say ki haan maine electricity generate kar liya, like maine is insaan ko gayab kar diya. It cannot be done like that. You have to explain them what components you are using, what is the mechanism you are using to generate electricity. Like you are using solar panels to generate solar energy, you are using turbines to generate water based energy. So you'll have to explain what are the system that is helping you to create the different type of electricity field. So that needs to be explained. Okay, ma'am, we have one more question. Without existence of the company, can we file trademark for their name? Yes, absolutely. You don't need a company established right now. You can file. There is an individual filing which helps you to file a trademark by using only your name, address, email ID and phone number. That data needs to be submitted. The address, you can use your home address. And once your company is established, like suppose in 2 years, you can transfer your trademark from your individual name to the name of the company. You can do that. So right now, if you don't have a company established, you can file it in your own name. You can do that. Okay, ma'am. Does anyone anything? Important question in chat. Ma'am, you're not audible. Sorry. One more question, ma'am. Up to which copyright lasts? Very good question. See, copyright lasts 6 years after the death of the author. That means, suppose you have created a music movie, and after your death, till 60 years after your death, it will exist. Biggest example is Michael Jackson. Even after his death, till 60 years, his family will be receiving a lot of royalty. So what is the amount of? $80 million. We are receiving a royalty of $80 million per year, even after his death. It's not an insurance amount. It's just the royalty amount for all the work he has done when he was alive. So copyright provides you that. So copyright does not even have a renewal. You file a copyright today with 500 and enjoy a royalty till you're alive and 60 years after your death.
थैंक यू सो मच मैम. आई थिंक ओके मैम, वन पार्टिसिपेंट इज पोस्टिंग अ क्वेश्चन. ईशान पारिक, प्लीज राइट योर क्वेश्चन इन चैट बॉक्स. What is the difference between TM and R? Ma'am, there is a question where the person is asking, yes. What is the difference between TM and R? Okay, like this is I really appreciate all the participants who have paid so much attention. These are two things which I left out during the session just to check how many people are listening. Maybe. Okay, difference between TM and R. TM means temporary mark. When you apply for a trademark, government provides you with the right to write TM, indicating to everyone that you have applied for a trademark. Okay. Then government performs an examination, approves your brand, and then issues the registered certificate. That means after the certificate, you can apply R, that is registered trademark, which means no one apart from you can use the entire brand name in India. Simplifying it, TM is like an engagement. You can tell people that she's yours, but there is no confirmation she can be yours. But shaadi ke baad to fir wo aapki hai. So shaadi is like R. Aisa. So TM means you just let people know that it is your brand name. But once government approves it, it's an R. That means nobody else can even lay eye on. Okay, when you're applying for copyrights, there is no language restriction. All the regional languages in India is approved, not only in India, in the entire world can be copyrighted. So if you are writing a poem in Hindi, Marathi, Rajasthani, any language, you can have copyright on it. There is no language restriction when you're applying for copyright. But the best part is, in whichever language you are doing the copyright, nobody can apply for a translation against your work. Even translated work, you have the right. So that is the most biggest benefit of copyright. Okay. Okay. There is a question by Ishan, and he's writing that like, if right now I don't know what my company's brand name is going to do, and so how can I apply for a trademark? See, this is a big question because there are categories in trademark. That means if you are going to manufacture pharmaceutical products, there's class 5. If you're going to be in the field of education, there is going to be class 41. So you will have to decide what type of business or what type of thing you're going to do with your brand mark. Brand, because that needs to be filed in the individual class. Even if you have multiple sectors decided, you will have to file a trademark in multiple class. Because trademark is the only thing that can protect your brand name. Nothing else can protect that. So you will have to decide what business you're trying to do, or file for multiple categories which you can think that you're going to. Okay, ma'am, there's one more question, but it is already answered by Rinkesh, sir. Mm-hmm. Right. I'll just ask Rinkesh, sir, to dictate what actually he has answered to, so everyone else can even... Rinkesh, sir, can you explain what you just wrote, please? You have already done, Pooja, that thing. Okay, the question was, if someone translates the poem in another language, may he get either on his name? Sir, no, because when you write something, let's say you have written a poem in the Hindi language and you have filed a copyright on that, you have protected it, and the WIPO helps out as a translating medium, that is showing that the translated structure of that is also a right of you only. So no other translator, if translates that work, will have an IPR on that, but instead will require your publishing rights if he needs to publish that. Am I clear? And normally this is observed when you are writing a research paper. So when the professors are writing a research paper, they should always do a
copyright of that paper's first filing to protect their property, and then give a publishing right to the journal. Normally what happens is the professors provide entire copyright to the publishing houses, then they themselves need to buy their own paper to paste some of their results into another paper, or if they need to cite some entire some work of that paper. So it is very, very important in the perspective if you are using them in the thesis as a student over here. Thank you. Ma'am, there is one more question. How can we get translation of patents in different languages? I will answer this question. Yeah, please. Okay. Hello, Nikhil. Basically, when you go to a WIPO site and you open a patent, after you search it, then on the right hand side there is an option for language selection, and WIPO gives a translation button over there. And you can choose any of the languages which is available in the Google structure of standard format of your wish. You can choose English, or you can choose Hindi, Marathi, Telugu, or whichever you want out of them. And it will provide you, except for the figure portion in which the names are in the image format are not translated, entire text has been converted. I hope I answered your question very well. Thank you. Thank you, sir. If you have any other questions or something and relate to your thesis or something and want to have a detailed discussion, you can consult Pooja or Dhruv, and you can see it on our now PPT slides also. You can see our contact information, or it can be provided to you by your managing staff. Pooja ma'am, there is one more question. Music which is made up of samples and loops of other songs, it can be copyright or not? Okay, no, actually, because See, if the songs which you are using, the loops which you are using has crossed the copyright time limit, that means the songs are so old that it has, the author has died and it's been 60 years to his death, you can use such phases into the songs and apply for a copyright, because you are creating, like the word twinkle twinkle has been used in so many songs, right? So that you can do. So, and you can file a copyright over it. But if the songs still exist, they are active, even using a small loop which makes you think about the songs which already exist. Agar aap koi song sun rahe hain aur usme kuch aisa aata hai jisse aapko dusre song ke sath aap relate kar paye, create another song, it is going to create an infringement for you. So do not use it if the song exists and goes in. Ma'am, one more question. Can someone post my copyrighted poem on social media with my permission? देखो जब भी आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बात करते हो ना, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी तब ही पिक्चर में आती है जब कोई पर्सन वहां से पैसे अर्न करे, राइट? जैसे कि अगर मैं बताऊं कि वो सोशल मीडिया जो पेज है वो मोनेटाइज्ड है, और वो पेज पे वो पर्टिकुलर कुछ पैसे रिलेटेड एक्टिविटी कर रहा है, तो उसको रोक सकते हो. अदरवाइज कोई पर्सन है अपनी नॉर्मल प्रोफाइल में आपका कोई भी कॉपीराइटेड वर्क अपने बेनिफिट के लिए नॉर्मली यूज करता है, तो ना आप उसको रोक नहीं सकते. इसीलिए कोई भी अपनी छोटी सी क्रिएटिविटी भी मार्केट में रखने से पहले या किसी के भी सामने रखने से पहले उस पर कॉपीराइट लेना जरूरी होता है, राइट? Yeah, and with your permission you can use, misuse, do anything. Without your permission wo use nahi kar sakte aisa. See, hum log YouTube pe dusron ke songs dal dete hain to hum crowd ko pull kar sakte hain. Agar humne monetization chalu kiya to YouTube wo song utha ke baad dal dega. Dekho, intellectual property, copyright, patent, trademark ka kuch bhi le lo, तब ही पिक्चर में आता है जब कोई पर्सन वो क्रिएटिविटी यूज करके पैसे अर्न कर रहा है. अगर पैसों की बात नहीं हो रही तो हाँ, आप उसको यूज कर सकते हो, राइट?
Ma'am, one more question. Can I transfer my copyright to others? Obviously. देखो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कॉपीराइट पेटेंट ट्रेडमार्क कुछ भी ले लो आप उसको एज अ प्रॉपर्टी ही लो. मैं आपको क्वेश्चन करता हूँ कि अगर आपने कोई कार परचेस की है तो वो कार आप किसी को भी ट्रांसफर कर सकते हो. अगर आपका आंसर हाँ है तो हाँ आप कॉपीराइट भी ट्रांसफर कर सकते हो. राइट देखो नॉर्मली मैं किसी को बुक दू या मैंने किसी के लिए लेटर लिखा या फिर मैंने किसी के लिए लेटर लिखा उस पर मैंने राइट्स लिए और वो लेटर को राइट्स किसी को ट्रांसफर किए कौन सा ज्यादा इफेक्टिव होगा. शायद राइट लिया हुआ लेटर ज्यादा इफेक्टिव होगा ऐसा. तो कॉपीराइट आप एज अ गिफ्ट भी यूज कर सकते हो एंड आप किसी को मॉनिटरिंग बेनिफिट के लिए भी आप ट्रांसफर कर सकते हो. I think so. The question preferably we answer first. I think so. The author might be interested something like, can someone post my copyrighted poem on social media without my permission? Yeah, actually, I think we even missed without permission. That is yes. Sorry to interrupt, but I think so. That was the modification of the question, but yeah. I do not know. The author has not posted the thing on the chat box. But okay, you can answer it without also if someone has that question. Mm-hmm. Okay, I think all participants are satisfied with the answers and I believe we have covered all the questions and all good things come to an end sometimes and this webinar has too. And almost and yet like all good things we must be thankful that it happened. It was a very unique, informative, enlightening webinar and it wouldn't be possible without our esteemed resource persons. Thank you Pooja ma'am, thank you Dhruv sir and Rinkesh sir for making us feel comfortable with IPR, its prerequisites and all types of intellectual property protections like patent, copyright, trademark, etc. And I thank you all for joining us. At the end of this session, I request all of you to rise from your seat as we conclude this webinar session with our national anthem. I want to thank our organizing committee too for organizing the whole event in such a smooth way. Thank you so much.